अज नहीं मैं वेलिया जाना जो ना मैं टाल दिने अमर अभीर कि मर गया गुड्डू ने मकान तो आया सी मैनू कहना सी मुंडे बड़े शरीफ ने महीने बाद किराया दे दिया कर छे महीने हो गए किराया नहीं दिता अज मैं तेन नहीं छड़ना निकल बाहर गुड्डू गुड्डू मेरा की कसूर है खुदा का वास्ता है ਉਹ ਮੇਰਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਰਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਣਾ ਮੈਂ ਦੇਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਰਾਇਆ ਬਗੈਰ ਤਾਂ ਤੂੰ ਹੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਕਾਨ ਦੇ ਦੇ ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਚੰਗੇ ਹੀ ਨੇ ਉਹ ਕਦੋਂ ਤੇਰੇ ਘਰੋਂ ਫੜੇ ਗਏ ਹਾਂ ਕਦੀ ਗਏ ਨੇ ਤੇਰੇ ਹਲ ਕਿਰਾਇਆ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਮੈਨੂੰ ਚਾਹੇ ਸਾਹ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਕਿਰਾਇਆ ਵੀ ਆਖਰਕਾਰ ਤੇ ਇੱਕ ਨਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਤਾਂ ਦੇ ਕੇ ਜਾਨ ਛੱਡਣੀ ਨਾ ਹਾਂ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਲੈਣੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮੈਂ 15000 ਰੁਪਇਆ 15000 ਰੁਪਇਆ ਤੁਹਾਡੀ ਜੇਬ 'ਚ ਇਸ ਟਾਈਮ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤੇ 25000 ਰੁਪਇਆ ਹੈਗਾ ਯਾਨੀ ਕਿ 25000 ਰੁਪਇਆ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ 15000 ਰੁਪਇਆ ਸਾਡਾ ਤੇ 10000 ਰੁਪਇਆ ਅੱਲਾ ਨੇ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਕਿੰਨੇ ਹੋ ਗਏ ਤੇ 25 ਹੋ ਗਿਆ ਜੇਬ 'ਚ ਸ਼ੁਕਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਚਲੋ ਵਾਗੋ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਫਟਾਫਟ ਨਿਕਲ ਜਾਓ ਨਾ ਦੱਸੋ ਕੀ ਹੈ ਇਧਰ ਆਏ ਨਾ ਕੋਈ ਪੋਸਟ ਪੀਣ ਵਾਲੀ ਔਰਤ ਦੇ ਆ ਬੱਚੇ ਆ ਤੇ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਦੀ ਔਲਾਦ ਹੈ ਕੀ ਦੇਰ ਨਾਲ ਪਛਾਣੀ ਨਾ मेरे पैसे लवाई जान दी है मैं जो स्कूल दे कोलो लंघना वा मेरे वाल वेख के बारी बंद कर लैंदी है उतो कर दिए इंज इंज करती है हूं ते चवलाए दा मतलब हुंदा है पीछे आ अच्छा स्कूल दे पीछे पहुंच जा अच्छा ओए ओथे ते छपाड़े ओए आहो किसे भी लड्डू को लिफ्ट नहीं ओ तेनु अगे तक कर देगा ओ छुवाला खलोता हुंदा ना ओने को लिफ्ट नहीं तेनु अगे तक कर देगा अच्छा कहन दा मतलब है कि तू स्कूल दे पीछे जाओगे पीछे जाओ बेहतरीन जी एक बारी है बारी तुसी बारी खोलनी है खोलनी ते बारी पक्की बंद है मेरा कहन दा मतलब है सुनो सही था ना बारी पक्की बंद है अच्छा तुसी एंड करके बारी खोलोगे खोला अंदरों खुलेगी बारी अंदरों खुलेगी तुसी एंड करके जाओगे मिस बैठी होगी 15-20 गार्ड बैठे हैं गार्ड गार सुनो वो तारे से चाय पानी बोतल अरेंज कर रहे हैं मैं अगर कोई लड़फा लाऊंगे अरेंज करके तुसी कमरे जाके जाओगे अगर मिस बैठी होगी मिस बैठी तुसी मिस दे नेड़े होगी मैं मिस दे नेड़े होगा मिस ताडे नेड़े होगी मेरे नेड़े होगी तुसी फिर ओदे नेड़े होगे फिर नेड़े फिर बाकी ओदे को पूछी मैं ही तुम सब कुछ दसदा ਜਿਵਲਾ ਜੀ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਦੱਸ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਚੁੱਤੀਆਂ ਖਾ ਲਾ ਬਾਕੀ ਕੰਮ ਇਸ ਕੋ ਪੁੱਛ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮਿਸ ਜ਼ਰਾ ਦੂਰ ਆ ਤੇਰੇ ਤੇ ਤਾਂ ਰੈਸਲ ਕਰਾਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਵੀ ਚੌਧਰੀ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਰੈਸਲਾ ਕਰਨੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਜਾਓ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਮੁਕਾ ਦਿਓ ਓ ਯਾਰ ਮਿਸ ਨਾ ਲਗਾ ਗੱਲ ਵਧਾ ਤੂੰ ਕੌਣ ਤੂੰ ਵਧਾ ਮੈਂ ਤੇ ਗੱਲ ਵਧਾ ਤੇ ਦਿੰਦਾ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਤੇ ਪਿੰਡ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਦਵਾਈ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਚੌਈ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਬੜੀ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਬੜੀ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਬੜੀ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਕੀਤੀ ਕਿੰਨੇ ਆ ਜਿਹਦਾ ਵਿਆਹੀ ਉਹਨੇ ਕੀਤੀ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਰਕੇ ਜੁੱਤੀਆਂ ਖਾਣੀਆਂ ਫਿਰ ਕੀ ਚਾਹਣਾ ਤੂੰ ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਸਮਝਦਾਰ ਹੋ ਅੱਛਾ ਹਾਂਜੀ ਮਾਂ ਤੇ ਇਲਾਜ ਮੈਂ ਕਰਵਾਵਾਂਗਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਮਿਸ ਨਾਲ ਟਾਂਕਾ ਤੂੰ ਫਿੱਟ ਕਰਾ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਜ਼ਬਾਨ ਖੋਲ ਜਰਾ ਫੇਟੀ ਨਹੀਂ ਬਈ ਆ ਬੜ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਚੋਈ ਸਾਹਿਬ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਦਵਾਈਆਂ ਪਹੁੰਚਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਂ ਮਿਸ ਦੇ ਨੇੜੇ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਮਸ ਮਿਸ ਤੇ ਕੋਲ ਕਰ ਦੇ ਕਰਕੇ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਏ ਜੀ ਦੇਖ ਲਾ ਮੈਂ ਮਿਸ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਪੈਸਾ ਖਵਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂਜੀ ਉਹਦੇ ਲਈ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਖਵਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਜੇ ਮਿਸ ਨਾ ਫਸੀ ਹੈ ਤੇ ਰੰਗ ਤੇਰਾ ਵੀ ਗੋਰਾ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਨ ਆਏ ਆ ਕੁਝ ਜੁੱਤੀਆਂ ਖਾਣੀ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਆਏ ਆਮੀਨ ਥੈਂਕ ਯੂ ਐਕਸਕਿਊਜ਼ ਮੀ ਦਿਲ ਮਨ ਲਈ ਤੇਰੀ ਬਣ ਗਈ ਦਿਲ ਜਾਨੀਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਈਦ ਆਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਸਜਾ ਦਿੱਤੀ ਵਾਹ ਸੱਤ ਹੀ ਸੇ ਪੂਰੇ ਹੋ ਗਏ ਹੋਣੇ ਵਾਹ ਹੈਲੋ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਲੇਡੀਜ਼ ਹੋ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਕੀ ਸਮਝਿਆ ਮੈਂ ਸਮਝੋ ਰਸਾਈਵਾਲ ਦੀ ਬੈੜੀ ਆਈ ਆਮੀ ਕੋ ਜਲਦੀ ਸੇ ਬੁਲਾਓ ਮੈਨੂੰ ਕੰਮ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਮੈਡ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਛਾਣ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮੁਝੇ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਟੀਵੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਮੈਂ ਰਾਤੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਟੀਵੀ ਤੇ ਵੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਟੀਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਸ਼ਾਵਰ ਦਰਰਾ ਖੈਬਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੜ ਕੇ ਲੱਤ ਨਾਲ ਤੋਪ ਚਲਾ ਰਹੇ ਸੋ ਡੈਜਨ ਝੂਠ ਨਾ ਬੋਲਣਾ ਸਹੀ ਦੱਸਣਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਬੱਤਮੀ ਸੀ ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੈਸੇ ਪਰਸੋਂ ਲਾਹੌਰੋਂ ਗੁਜਰਾਂ ਵਾਲੇ ਕਈ ਨੂੰ ਆਪਣਾ 35 ਰੁਪਏ ਮਸੂਲ ਪੈ ਗਏ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਫੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਚੌਲੋਂ ਦੀ ਬੋਰੀ ਪਈ ਓ ਮਾਈ ਗੋਡ ਤੁਮ ਕੈਸੀ ਬਾਤੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਕੁਝ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਇਹ ਪਿੱਛੋਂ ਵਾਲ ਚੁੱਕੇ ਜੇ ਵੇਟ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ
ਹੱਸਿਆ ਨਾ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਫਿਰ ਬਸ ਨਹੀਂ ਭਰਦੀ ਐਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਹੱਸਿਆ ਕਰੇ ਆਏ ਕਿਧਰ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਆਮਿਰ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਲਈ ਆ ਜਲਦੀ ਸੇ ਆਮਿਰ ਨੂੰ ਬੁਲਾਓ ਚਲੋ ਆਮਿਰ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆਏ ਹੋ ਹਾਂ ਭਾਈ मैं उसके ऑफिस में उसके साथ होती हूँ। अच्छा वो मेरे मातहत है। ताड़ा नाम की है? जी मेरा नाम है जूली। जूलिया आई हेट यू। मुंह लिख गया बल्ली पता लगा कैसे मैं जा गया लेकिन बहुत बदतमीज है तुम। तुसी बाहु आमर दे ऑफिस काम करते हो? जी मैं उनके ऑफिस में होती हूँ। अच्छा और उनकी ऑफिसर हूँ। अच्छा उन्होंने मुझसे 10,000 रुपया लिया था कि मैडम मैं आपको 1 माह के बाद वापस कर दूंगा। अच्छा लेकिन अब 3 माह हो गए उसने मुझे पैसे नहीं दिए। ताड़ाना जूली। हाँ और सबसे टेंशन वाली बात ये है कि वो 3 दिन से ऑफिस में नहीं आ रहा। जूली ताड़ाना। हाँ मैं तो इस गल तो हैरान हो रहा कि बाहु आमर ने आखिर ताड़े च की देखे। क्या मतलब? वो तो ताड़ाना लेना इश्क करता जे इना प्यार करता जे कि नींद दियां गोलियां खा के 3 दिन तो पिया। मैं 2-3 बारी हिलाया नहीं हिलिया फिर मैं भी नाल ही पै गया। आखिर मैं भी तो कितने सोना सी ना वो तो इश्क इश्क प्यार प्यार करता ताड़ी खातर मरन नु पिया ते तुसी 10,000 रुपया मंगना। नहीं अगर वो मेरे साथ इश्क करता है मोहब्बत करता है प्यार करता है तो मुझे आई लव यू क्यों नहीं कहता? वो डरता है कि तुसी ओनु चक ना वड लो। बदतमीज। बड़ी बात है कसम है परसों सची मुची इहदे घर चोर आ गया। क्या इन्हें चोर नु मारे 2 कसुन ढा के ओहदे उत्ते बह गई। अपने बंदे नु कहंदी थाने ओ पुलिस लै के आ। इहदा बंदा कहंदा जुत्ती नहीं लभण डई। ओ चोर थल्लो कहंदा ओ मेरी पा जा। इस किस्म दी फांसी मिली सी ओनु। बकवास तुम कर रहे हो मेरी तो अभी शादी नहीं हुई। क्या हो गया तुम्हें? ताडा ब्याह नहीं होया? नहीं अभी शादी नहीं हुई। ब्याह नहीं होया? नहीं। ते हशर किवें होया फिर? बकवास करके जा रहे हो? सर मैंने तो मैडम मैं तुम्हारी इज्जत इसलिए कर रही हूं कि मेरे भाई यूसुफ तल्लत की शक्ल तुम्हारे साथ मिलती है। अच्छा चलो हाँ सर बेबी जी अब जल्दी से उसको बुलाओ। वैसे आपस की गल है क्या तानू देख के तो लगता नहीं तुसी एडी उम्र वाले होवोगे। नहीं नहीं एक्चुअली बात पता क्या है जी मुझे 40 साल हो गए। 40 साल? अब मेरा मतलब है 22 साल हो गए इंतजार करते कि मुझे कोई आई लव यू कहे। मुझे आज तक कभी किसी ने आई लव यू कहा ही नहीं। तुसी ते 22 साल भी बहुते कर रहे हो। ताडे ते होंठ वेखा ते लगदा जिवें 11 साल दी कुड़ी है। क्या ताडा नक वेखा ते लगदा जिवें 12 साल दी कुड़ी है। नहीं नहीं ताडे वाल वेखा ते लगदा जिवें 14 साल दी कुड़ी है। ए टोटल करो तो कोई 83 साल बन दे होणे। 35 रोटियां रखी है कहती मैं डंगर समझिए चल दो वापस ले जा। नहीं जी 33 रोटियां फिर चढ़ गई। ये चढ़ क्या होता है? ऐसी बात नहीं करनी पता नहीं मुझे क्या होना शुरू हो जाता है। अच्छा जी जल्दी से बुलाओ आमिर को। ठीक है बाहु आमिर असल दे विच बीमार पे है। फिर अगर ओदे को 3,000 रुपया होंदा ते ओ पिंड अपनी वड्डी पैण नु लैण चल गया होंदा। बीबी जी क्यों ताके ताड़े नाल रिश्ते दी गल हो जांदी। ईमान से तो पैसों की तो कोई टेंशन नहीं है। अच्छा जी तो वैसे करो सर्दी है भाई तेरे को भी होने चाहिए दिन। क्या मतलब? नहीं नहीं ये तो ज़ुकात के पैसे हैं। ये ले के कोल ही रख लेते हो? देने हैं किसी को। अच्छा उठ के गल करो। मैं समझा बैठे। ये तुम ऐसे करो जी मैडम तुम उसको दे देना और कहना मुझे फोन कर। ठीक है मैडम। ठीक है ठीक है मैडम। फोन करके मुझे आई लव यू कहे। ओके मैडम। ओके ओके बाय। जी माशाल्लाह बच्चे वाली आइसक्रीम की रेडी लगन दई। वेह दी मेरे लेंदे जे मैं खा ही जाएगी करदी की वॉशिंग मशीन जे। प्लीज की ऐसी बात मत करो ना। ऐसी बातें मत करो ना मुक्की मरद। क्या तेरी बन गई दिल जानिया असलाइया तू निभाइया निरहानिया ए मोहब्बत असा दिल तो नहीं भुलानिया दिल मन गई आऊ ये मन लगदे ने पैंट झाड़ के नहीं पाए। डुडू डुडू किथे मर गया और किथे मर गया तेरा बेड़ा गर्क जाए। अस्सलाम वालेकुम साहब जी। गुड्डू यार इंज कर पॉलिश लेके आ शाबाश। पॉलिश की करनी है जी? जूती पॉलिश करनी यार। ओ लागे मुंह ते मार होणे चमक जाएगी वेखी। ए राती तुसी सुते सो हाँ। ते जूती चमकी नहीं सी। मैं जो ये बकवास करने है यार। हां जी पॉलिश लेके आ मैं अदालत जाना। छड्डो पहले सोफा साड़ो तुसी। ओ
तेनू चवला अदालत वड़न कौन दिंदा है? परसों भी तू की हरकत की थी उथे जाय साहब ने तेनू जुतियां मार के बाहर कढ़िया, उन्होंने थौड़ा उन्होंने हाथ से मारता इन्हें चवला। तेनू तनखाह ना देने का मकसद ये नहीं कि तू साड़ी बिस्ती करे लागी सब आलस रह गया जल्दी साहब। चवला राती भी तन लिया के दिती सी तू खा गया सर। वो तो कहता काले रंग का जैम पहले ही देखे अज तक जब बह जाए थे की बकवास कर रहा है बड़ा साहब वेख ले बगैरत आदमी आ मर गया की होया सोफा सड़िया ओदी आवाज सी इथे रखो तशरीफ इतनू ये सोफा तेन खुला है नाल एक कुत्ता पोला इथे मेरे कुएं से पानी कोई ना भरे वाह जाके जो मर्जी करे की लिख बैठा कतर बतर तेतर असी पचासी नब्बे सारे तेरे अपे की लिख बैठा प्याला प्याले च दही दही च खंड तेरिया ने नौ भैन इन्हें गरीबा च वंड की लिख बैठा प्याला प्याले च दही दही च खंड तेरिया पसंद नहीं तू अपनिया लिया के वंड बैठो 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 लिया डाला ਉਹ ਝੂਠ ਬੋਲਣ ਡਿਆ ਤੇ ਸਫਾਈ ਪਾੜ ਗਿਆ ਇਹ ਹੁਣ ਸਫਾਈ ਪਾੜਨ ਵਾਲੇ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਹਾਂ ਕਿ ਆਪਣੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਲਿਆ ਕੇ ਵੰਡ ਹਾਂ ਓਏ ਦੀ ਤੇ ਭੈਣਾਂ ਹੀ ਏਡੀਆਂ ਡਰਾਉਣੀਆਂ ਅੱਲਾ ਮਾਫੀ ਦੇ ਇਹ ਨਾ ਕਰੋ ਤੇ ਕਾਂ ਵੀ ਬੁਰਖਾ ਪਾ ਕੇ ਰੋਟੀ ਚੁੱਕਣ ਜਾਂਦਾ ਇਹਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਮਾਫੀ ਦੀ ਪਰਸੋਂ ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਸੱਤ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਕੇ ਛੇ ਪਿਆਲੀਆਂ ਲਈਆਂ ਉਤੋਂ ਪਿਆਲੀਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਭੈਣ ਨਾਲ ਕੋਈ ਲੈ ਲੈਣ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਵੱਡੀ ਬਾਜੀ ਹੋਰਾਂ ਤੇ ਉਂਝ ਪਿੱਤਲ ਦੀਆਂ ਮੁੱਛਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ बोलना नहीं अदालत हो रहा जलील हो जी भाई वकील ने नहीं बोलना हो गया बोला मुजरमा मामूली वकील नहीं गा अच्छा जी मुख्तारा की वजह तो वकील बनने लगा मुख्तारा तेरी वड्डी भैन वकालत कर मैं कोर्ट जाना जल्दी कर केड़ा कोर्ट पहले अपना ते सवाल है चिट्टे रंग दा सूट पाया सी पिछले साल हुण काला होया आदा रंग खुरण दिया चो हाय ओ नाश्ता किने लिया नाश्ता साहब जी बैठ आ गया हुण हाय सलाह हाय अस्सलाम वालेकुम सर ओ तूफान में अस्सलाम वालेकुम सर की हाल है ओथे बैठ जा ओथे बैठ जा ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਮੈਂ ਗੈਰ ਮੁਸਲਮ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾਉਂਦਾ ਕਦੇ ਚਵਲਾ ਇਹਨੂੰ ਰਾਤੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਿੰਨੇ ਸਵਾਇਆ ਸੀ ਸਾਰਾ ਪਾਸਾ ਸਾੜਤਾ ਮੇਰਾ ਦੇਖਦਾ ਵੀ ਬੰਦਿਆਂ ਵਰਗੂਆਂ ਬਹੁਤੀਆਂ ਪੂਰੀਆਂ ਨਾ ਪਾ ਤੈਨੂੰ ਅੱਗ ਨਾ ਲੱਗ ਜੇ ਓਏ ਐਡਾ ਕਰਖਤ ਬੰਦਾ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਸੂਰਜ ਥੱਲੇ ਖਲੋ ਜਾ ਸੂਰਜ ਆਪਣੀ ਦਵਾਈ ਲੈਣ ਡੁਰ ਪੈਂਦਾ ਮੂੰਹ ਵੇਖੋ ਤੇ ਜੁੱਤੀ ਵੇਖੋ ਜੁੱਤੀ ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਲਈ ਹਜ਼ਾਰ ਦੀ ਲਈ ਹੈ ਲਈ 200 ਦੀ ਆ ਗਣਾ ਗਣਾ ਕੇ ਹਜ਼ਾਰ ਦੀ ਹੋ ਗਈ ਓਏ ਆਹੋ ਗੜਾਣੀ ਸੀ ਉਹ ਮੁਖਤਾਰਾ ਮਗਰ ਖੱਜਲ ਥੋੜਾ बुकल तन तबूरा फिर तन तन तिन तिन तुन तुन के चांजर यार दी छिड़क मरेंदी फिर छण छण छिन छिन छुन छुन की वारस छा जदमी रहमत आवसे फिर कण कण किण किण कुण कुण की अन्ना ने कार पाए भी बंदे वाड़ जाए तैनू की ते मैनू की ऐसे गल च खुश है कि मुख्तारा कोई नहीं बढ़िया मैं जे इथे कल आ रही एडे बाथरूम च गया बाहर निकले बाथरूम वाले कहदा अल्ला 5 रुपए ओए दी बाह फड़ के अंदर लै गया कहदा वेखो आ 5 वाला काम हैगा फिर बाथरूम चो बाहर निकलिया उन्हें कहा पैसे दे कहना मैं कौसर का मुंडा
ਉਹ ਸਾਲਿਆ ਕੌਸਰ ਦਾ ਖਾਤਾ ਚੱਲਦਾ ਫਿਰ ਬਾਥਰੂਮ ਵਿੱਚ ਵੜਿਆ ਭੱਜ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਬਾਥਰੂਮ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੀਵਾਰ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਦੁਨੀਆ ਚੰਦ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਹੀ ਬੈਠਾ ਉਹ ਕਹਿਣ ਕਿੰਨੂੰ ਡਹਿ ਗਿਆ ਤੈਨੂੰ ਸਾਲਿਆ ਤੇ ਤੂੰ ਟੁਰ ਪੈਣ ਲੱਗਾ रसगुल्ला देना मूह मिठा करना मामा पहले साबण खादा सी जहाज दे विच बैठा पायलट ने अगला पहिया तां चुकिया उठ के उह कहिंदा ओ थले कर ओ थले कर थल सुट नहीं ओ थले कर रसगुल्ला खान डे नू लभण डिया कैचअप किथे ਸਾਲਿਆ ਰਸਗੁੱਲੇ ਨਾਲ ਕੌਣ ਕੈਚ ਬਲਾਉਂਦਾ ਹੀ ਕੱਲ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਕੇ ਮੱਝ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਹਿਮਾ ਅੱਗੋਂ ਨਾਲ ਮੋਟੀ ਹੋ ਗਈ ਏ ਉਹ ਪਿੱਛੋਂ ਕਿਸੇ ਸੰਡਾ ਛੱਡਿਆ ਫੇਰ ਕਰ ਮੈਂ ਸਈਏ ਨੂਰ ਸਾਹਿਬ ਮਗਰ ਹੀ ਆ ਗਏ ਹੋ ਤੇ ਆ ਪਰਸੋਂ ਇਹ ਭੰਗ ਪੀ ਕੇ ਤੇ ਇੱਕੋ ਪਹੁੰਚੇ ਦੋਵੇਂ ਲੱਤਾਂ ਪਾ ਕੇ ਕਿਦਾ ਮੈਨੂੰ ਫਾਲਜ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਫਾਲਜ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਲਿਆ ਵੇਖ ਤੇ ਸਹੀ ਹੋਇਆ ਕੀ ਤੇ ਜਦੋਂ ਟਾਈਮ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਬੱਤੀ ਬਾਲੋਗੇ ਇਹੋ ਹੀ ਕੰਮ ਹੋਣਾ ਇਹ ਵੀ ਬਸ ਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਆਇਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਵੇਂ ਆਇਆ ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਈ ਏਅਰ ਆਇਆ ਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੋਟਰ ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਧੁੰਦ ਬੜੀ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾਪਸ ਕਰ ਲੈ ਸਾਲਿਆ ਵਾਪਸੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਲਓ ਉਹਨੇ ਕੋ ਫੈਲ ਸਾੜ ਲੈਣੀ ਜੀ ਕੀ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਜੀ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਕੇ ਰਕਸ਼ੇ 'ਚ ਬੈਠਾ ਅੱਗੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਬੰਦ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾਪਸ ਕਰ ਲੈ ਕੈਮਰੇ ਲੱਗੇ ਰੋਜ਼ ਜਾ ਕੇ ਕੁਜਰਾ ਦੀ ਮੱਝਾਂ ਚੋਰੀ ਚੋਂਗਾਂ ਦੱਸ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੀ ਬਦਲਾ ਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੱਤੀ ਬੁਝਾ ਕੇ ਸੰਡਾ ਬੰਨ ਛੱਡਿਆ ਉਹ ਮਾਨ ਨਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ नौकरी ली ਪਲੇਅਰ ਬਣਨਾ ਤੁਸੀਂ ਫੁੱਟਬਾਲ ਦੇ ਹੈ ਇੰਜ ਗੇਂਦੀ ਛੋੜ ਕੇ ਕਰ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਆਉਣੀ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਬੀ ਹੋਗੇ ਜੀ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣ ਦੇ ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾਚਾ ਫੜ ਲਿਆ ਪਾਈਆ ਗਾਰਾ ਰੋਸਟ ਕਰਾ ਲਈ ਨਾ ਆਪਣਾ ਚਿੱਕੜ ਦੇ ਕੋਫਤੇ ਪਸੰਦ ਕਰੋਗੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਯਾਰ ਜੀ ਉੱਤੇ ਗੱਡੜ ਦੀ ਮਲਾਈ ਪਾਲੀ ਭਾਂਜੀ ਸਾਰਾ ਰੋਜ਼ ਵੇ ਇਹੋ ਹੀ ਖਾ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਤੇ ਕੋਈ ਚੇਂਜ ਦਿਓ ਅਗਲੇ ਨੂੰ ਚਲੋ ਫਿਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੋ ਹੋਇਆ ਕੀ ਹੈ ਯਾਰ ਬਸ ਕੇਸ ਫਸਿਆ ਇੱਕ ਤੇ ਲੰਬਾ ਵਾਸ ਲੈ ਲੈ ਹੋਰੇ ਖੁੱਲ ਜਾਏ चाचा जी साडे क्लियर आउण डई मुस्लिम शेख साहब
यार मेरे वास्ते क्लब सैंडविच लेके आए। क्यों सानू बेकरी तो छित्र पवाने? वो तेरा मुंह हैगा क्लब सैंडविच वाला साले, जा दो पाथियां दे विच पट्ठे रख के उत्थों कट लिया। चाह को छित्र खा ले, चाह पी के कहना किन्ने पैसे उन्हें कहा 50 रुपये कहना चाह दे पंजा दी उन्हें कहा साले बीगे का भांडा नहीं भनना। तेरी सुन ला, मैंने कहा तेरे दोस्त की मिस कॉल आई सी, कहना की कहता सी? मुसलमान ही नहीं समझते, रोजे च समोसा लैन गया, कहता चाचा जी आ समोसा किन्ने दो? चुप, हाथ लग गया तेरा हो गया चुप। ਇਹ ਤੇ ਸਮੋਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਇਹਦੀ ਵਾਲਦਾ ਨਾਲ ਹੱਥ ਮਿਲਾਇਆ, ਇਹਦਾ ਪਿਓ ਕਹਿੰਦਾ ਲੈ ਜਾ ਤੇਰੀ ਹੋ ਗਈ। ਆ ਪੈ ਗਿਆ, ਆ ਪੈ ਗਿਆ, ਉਹ ਮੁਖਤਾਰਾ ਦਾ ਭਰਾ ਪੈ ਗਿਆ। ਬਸ ਕਰੋ, ਮੁਖਤਾਰਾ ਤੇ ਪਈ ਹੁਣ ਇਹਨੇ ਵੀ ਬੋਲਣਾ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲਈ ਬੜਾ ਪੈਂਦਾ ਵੀ ਮੁਖਤਾਰਾ ਦਾ ਭਰਾ। ਬੈਠੋ ਜੀ ਬੈਠੋ, ਆਪਣਾ ਤੇਰ ਨੂੰ ਪੈਂਦਾ ਸੰਗਲੀ ਖੋਲ ਦਿਓ ਨਾ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸਾਜੀ ਜੀ, ਨਾਸ਼ਤਾ ਕੀ? ਕਲੱਬ ਸੈਂਡਵਿਚ ਲੈ ਕੇ ਆ ਯਾਰ। ਕਲੱਬ ਸੈਂਡਵਿਚ? ਅੱਛਾ, ਮੇਰੇ ਲਈ ਤੂੰ ਇੱਕ ਬੰਦ ਤੇ ਇੱਕ ਚਾਹ ਲੈ ਗਿਆ। ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਉਹ ਤੇ ਬੰਦ ਨੇ ਪੀ ਜਣੀ, ਆਪ ਭੁੱਖਾ ਬੈਠਾ ਰਹੇ ਨਾ। ਬੰਦ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਨਾਲ ਦੋ ਚਾਹਾਂ ਮੰਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੰਦ ਖੁੱਲ ਜੇ। ਹਾਂ ਬੇਜੀ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਖੁੱਲਦਾ ਰਿਹਾ ਉਹ। ਜਾ ਯਾਰ ਨਾਸ਼ਤਾ ਲੈ, ਨਾਸ਼ਤਾ ਸੈਂਡਵਿਚ ਲੈ ਕੇ ਆ ਯਾਰ। ਕਲੱਬ ਸੈਂਡਵਿਚ ਕਿਹੜਾ ਆ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਕਲੱਬ ਸੈਂਡਵਿਚ ਕੀ ਹੈ? ਹੈ ਮੂਲੀਆਂ ਵਾਲੀ ਰੋਟੀ ਖਾ ਕੇ ਅਗਲੇ ਦੀ ਤਬੀਅਤ ਆਵਾਜ਼ਾਰ ਕਰਨਾ ਦੇ। ਸਹੀ ਗੱਲ, ਤੇ ਅਗਲੇ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਡਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬੜੀਆਂ ਮਿਸ ਕਾਲਾਂ ਕਰਾ ਰਹੇ ਆ। ਜਾ ਕਲੱਬ, ਕਲੱਬ ਸੈਂਡਵਿਚ। ਹਾਂ ਕਲੱਬ ਸੈਂਡਵਿਚ, ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਅਗਲਾ ਲਿਆ ਯਾਰ ਜਾ। ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਲੱਬ ਸੈਂਡਵਿਚ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ? ਜੁੱਤੀ ਚੋਂ ਪਤਾਵਾ ਕੱਢ ਕੇ ਲਿਆ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਉਹ ਤੇ ਮੈਂ ਰਾਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਗੋਡੇ ਤੇ ਬੰਨਤਾ ਸੀ। ਅੱਛਾ ਵੈਸੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੋਡਿਆਂ ਭਾਰ ਕਰਦਾ ਕੌਣ? ਬਸ ਪੱਠੇ ਸੁੱਤੇ ਹੈ ਇੱਕ ਕਮਰੇ 'ਚ। ਹਾਂ ਸਹੀ ਗੱਲ, ਇੱਕੋ ਇੱਕੋ ਰਜ਼ਾਈ ਹੈ, ਇੱਕੋ ਮੰਜੀ ਹੈ, ਉਹ ਪਰਸੋਂ ਚਵਲ ਤੇਲ ਲਾ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸੌਂ ਗਿਆ, ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਅਸੀਂ ਤਿਲਕਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਤੋਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ ਯਾਰ? ਮੈਂ ਅਦਾਲਤ 'ਚ ਵੀ ਖਪਣਾ ਹੁੰਦਾ। ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਥੋੜੇ ਚੰਗਣਾਂ ਦੇ ਕੇਸ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਚਾਹ ਦੇ ਬਾਲ ਦੇ ਮੱਖਣ ਤੇ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਲੈ ਗਿਆ ਵਾ? ਮੇਰੇ ਲਈ ਘਰ ਆਪਣੇ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਆ। ਅੱਛਾ ਤੇ 22 ਸਾਲ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਫੜ ਲਿਆ। ਉਹ ਲੈ ਜਾਓ ਡਾਲਾ ਤੇ ਉਧਰੋਂ ਲੱਦ ਕੇ ਲਾਇਓ। ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਖਲਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, 22 ਸਾਲ ਦੀ ਉਸੂਲ ਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਤੇ 11 ਸਾਲ ਦੀਆਂ ਦੋ ਲੈ ਆਓ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ 8-8 ਸਾਲ ਦੀਆਂ ਤਿੰਨ ਮੰਗਾ ਲਓ, ਤਿੰਨ ਤੇ ਹੀ ਜਿਉਂ ਯਾਰ ਛੱਡ ਦਿਓ। ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮੇਰਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮਤਲਬ ਪਾਵੇ ਖਾਦ ਜ਼ੁਬਾਨ ਕੀ ਖਾਓਗੇ? ਮੈਂ ਜ਼ਬਾਨ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਖਾਣੀ, ਮੂੰਹ ਦੀ ਕੱਢੀ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦਾ। ਆਂਡਾ ਲੈ ਆਵਾਂ? ਉਹ ਲੈਓ, ਕਿੱਥੇ ਐਡੀ ਦੂਰ ਲੈਣ ਜਾਏਗਾ, ਇੱਥੇ ਸੋਫੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂ ਤਾਂ ਲੈ ਕੀ ਲਿਖ ਬੈਠਾ ਹੈ? ਦਾਲ ਖਾਦੀ ਇਹ ਡੱਬਾ ਵੀ ਬਦਲੋ, ਕਿਉਂ ਇਹਦਾ ਸਿਰ ਨਿਕਲਿਆ ਬਾਹਰ? ਯਾਰਾ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਡੱਬਾ ਲਾਓ। ਕਿਉਂ ਲਾਇਆ? ਲਾਇਆ ਕਿਹੜਾ ਲਾਉਣਾ, ਰੋਟੀ ਵਾਲਾ ਲਾਉਣਾ? ਉਹ ਚਾਚਾ ਜੀ ਆ ਗਏ। ਵਾਦਾ ਦਿੰਦਾ ਪਿਆ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ। ਸਲਾਮ। ਵਾਲੇਕਮ ਸਲਾਮ। ਕਿਧਰੇ ਵੇਖਿਆ ਹੈ ਨਾ? ਗੌਰ ਕਰਕੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵਾਲੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਉਧਰੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਵੜਿਆ ਉਦੋਂ ਵੇਖਿਆ। ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਮੁਖਤਾਰਾਂ ਕੋਲ ਬੈਠਾ ਉਦੋਂ ਵੇਖਿਆ। ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਚਾਹਨਾ ਪਿੱਤਰ ਸਾਹਿਬ। ਓਏ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਚਾਨੋ ਤੇ ਮੇਰੀ ਰਕਮ ਮੋੜੋ। ਪਛਾਣ ਲਿਆ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕੁੱਕਰ ਦੀਆਂ ਰਫਟਾਂ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਕਰਦੇ? ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਗਰਮੀਆਂ ਜਾਂਡੇ ਨਹੀਂ ਵੇਚਦੇ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪਛਾਣ ਲਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਦਰਬਾਰ ਛਾਪਰ ਵੇਚਦੇ ਹੋ ਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਛਾਪਰ ਚ ਸੂਈ ਗੈਸ ਤੇ ਨਹੀਂ ਚੋਰੀ ਕਰਦੇ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਕਿਸ਼ਨ ਗਹਲੀ ਵੇਚਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਹੁਣ ਪਛਾਣਿਆ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਲੱਕੀ ਰਾਣੀ ਚ ਤੰਬੂ ਨਹੀਂ ਠੋਕਦੇ? ਓਏ ਓਏ ਓਏ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਨਿਕਲਦੇ ਹੋ ਨਾ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਅੱਗੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਵਾਲਾ ਗੇਟ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਸ਼ੈਲਫ ਚ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੇ ਜੀਵਾਂ ਜੀ ਜੀ, ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਕਾਊਂਟਰ ਤੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ। ਦੁਆ ਕਰ ਲਓ ਮਰ ਗਿਆ ਹੁਣ। ਓਏ ਉਹ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਵਾਂ, ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪੈਸੇ ਨਾ ਦਿੱਤੇ ਮੈਂ ਵਾਕਈ ਮਰ ਜਾਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰੇ ਚੜ ਕੇ। ਪੈਸੇ ਗੱਲ ਕਰ ਯਾਰ, ਤੇਰੀ ਤੇਰੇ ਤਾਂ ਸਿਰ ਤੋਂ ਤਿਲਕ ਜਾਣੀ। ਤੂੰ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਤੂੰ ਤੇ ਚਿੱਟਾ ਵੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਆਓ, ਪੈਸੇ ਸਾਰੇ ਮਾਫ ਹੋ ਜਾਣੇ। ਓਏ ਰੰਗ ਗੋਰਾ ਕਰਨ ਲਈ ਕਿਰੀਮਾਂ ਦੀ ਬਦਨਾਮੀ, ਇਹ ਮੁਖਤਾਰਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ। ਯਾਰ ਅੱਜ ਤੇ ਨਿਊ ਈਅਰ ਨਾਈਟ ਹੈ,
ਅੱਜ ਤੇ ਤੂੰ ਬੜੇ ਪੈਸੇ ਕਮਾਏ ਹੋਣਗੇ ਬੰਦੇ ਮੈਂ ਦੇ ਲੈ ਯਾਰ ਕੀ ਅਨਪੜ ਜਾ ਬੰਦੇ ਅੱਗੇ ਡਾਟਾ ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਇੱਧਰ ਕੋਈ ਚੰਗੜੀ ਘੇਰ ਕੇ ਉਹਦਾ ਕੇਸ ਲੜ ਆਪ ਗੱਲ ਕਰੋ ਯਾਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਓਏ ਬੇਟਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਹੋਣ ਦੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਜੀ ਹੁਕਮ ਓ ਸਿਰ ਤੇ ਤਾਂ ਵਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕੰਗੀ ਕਦੇ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਆਣਾ ਕੰਗੀ ਦੇਖੋ ਵਾਲ ਲਿਆਉਣ ਇਹਨੇ ਮਗਾਈ ਸੀ ਇਹਨੇ ਮਗਾਈ ਸੀ ਚੱਲ ਸੁਣ ਜੀ ਚੱਲ ਓਏ ਤੂੰ ਸਾੜੀ ਕਿਸ ਲਿੱਤੀ ਸੀ ਸਾੜੀ ਮਾਂ ਤੇਰੀ ਤੇ ਧੋਤੀ ਬੰਨ ਦੀ ਦੱਸ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਪੈ ਗਿਆ ਓਏ ਬਸ ਓਏ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਓਏ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਪੈਸੇ ਮੂੰ ਦੇ ਦਿਓ ਸਾਡੀ ਸਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਛਾਣੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਸਟੋਰ ਵਾਲੇ ਹੋ ਅਸਰੀ ਵੀ ਲੱਗੋ ਬਾ ਜਿੱਲਾ ਹੁਣ ਪਛਾਣਿਆ ਵਾ ਟਾਂਗਾ ਕਢੋ ਅੰਦਰ ਕੀ ਕਰਨੀ ਆ ਦੇਕਾ ਬਾਹਰੋਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲਿਆਈਏ ਪੈਸੇ ਮਾਫ ਕਰਾ ਕੀ ਕਰਨੇ ਆ ਚਾਚਾ ਜੀ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੇਟਾ ਕੋਈ ਜਿਆਦਾ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਪੈਸੇ ਮੰਗੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਟਗਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਦੇਣ ਹੋ ਕੇ 10 20000 ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਦੱਸੋ 4719 ਰੁਪਏ 75 ਪੈਸੇ ਇਹ ਬਾਟਾ ਲੈਂਗੇ ਰੋਟੀਆਂ ਖਾਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ 19 ਰੁਪਏ 75 ਪੈਸੇ ਦੇ ਦਿਓ ਕੈਸ਼ ਬਾਕੀ ਅਗਲੇ ਹਫਤੇ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਟੋਟਲ ਬੇਟਾ 4719 ਰੁਪਏ 75 ਪੈਸੇ ਇਹ ਬੜੀ ਰਕਮ ਮੰਗੀ ਹੋ ਗਈ 19 ਰੁਪਏ ਨੇ ਦੱਸੋ ਕੱਟ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਵਿੱਚੋਂ ਓ ਯਾਰ ਚਾਚਾ ਜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਰੀਅਸ ਦੱਸਾਂ ਤੂੰ ਉਤਲੇ 70 ਪੈਸੇ ਛੱਡ ਬਾਕੀ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਥਲੜੇ ਛੱਡ ਉਤਲੇ ਲੈ ਗੱਲ ਹੋਈ ਯਾਰ ਚਾਚਾ ਜੀ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਫਿਲਮਾਂ ਚ ਕੰਮ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਹੈ ਰੀਮਾ ਨਾਲ ਓਏ ਤੂੰ ਆਰਟਿਸਟ ਹੈ ਜੀ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਗਾਣਾ ਹੋ ਗਿਆ ਪਹਿਲਾ ਚੈੱਕ ਮਿਲਣਾ ਉੱਚ 300 ਪਾ ਕੇ ਅਕਾਊਂਟ ਖਲਾਉਣਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੈੱਕ ਦੇਵਾਂਗਾ ਤੁਸੀਂ ਬੈਂਕ ਚ ਲੈ ਜਾਣਾ ਪੂਰਾ ਅਮਲਾ ਤਾਂ ਲੰਮਿਆਂ ਪਾ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰੇਗਾ ਚੈੱਕ ਡਿਫਾਲਟਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਨਾ ਓਏ ਯਾਰ ਮੈਂ ਫਿਲਮਾਂ ਚ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹਾਂ ਜੀ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਫਿਲਮ ਸਟਾਰਟ ਹੈ ਕੌਮ ਦਾ ਸਰਮਾਇਆ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਨਾ ਕੌਮ ਦਾ ਸਰਮਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਲੋਕ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਜਰ ਹੀ ਸਮਝਦੇ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਇਆ ਓਏ ਉਹ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਦਾ ਸਾਲਿਆ ਯਾਰ ਜ਼ਰਾ ਆਇਸਤਾ ਬੋਲੋ ਪਲੀਜ਼ ਕਿਉਂ ਮੁਖਤਾਰਾਂ ਸੌਣ ਡਈ ਛੱਪੜ ਚ ਪਾ ਕੇ ਵੱਡਾ ਪੈਪ ਲਾ ਦੇਖਣਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਅੱਜ ਥੋੜੀ ਹੋਈ ਓਏ ਬੇਟਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ ਸਾਈਮਨ ਨਾਲ ਲਵਾ ਦੇ ਆਖਰੀ ਤਸਵੀਰ ਹੋਏਗੀ ਬੈਡਰੂਮ ਦੇ ਥੱਲੇ ਲਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਆਪਣਾ 4800 ਰੁਪਏ ਟੁੱਟਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿੱਥੋਂ ਓਏ ਛੱਡ ਪੈਸਿਆਂ ਦਾ ਓਏ ਕਾਲਾ ਚਿੱਟਾ ਲੈ ਤੁਹਾਡੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਵੀ ਬੇਸਤ ਹੋਇਆ ਬਾਟ ਸਾਹਿਬ ਓਏ ਉਹ ਵਕੀਲ ਦੀ ਸ਼ਨਾਖਤ ਦੱਸਣ ਡਿਆ ਕਾਲਾ ਚਿੱਟਾ ਓਏ ਇਹ ਵਾਕੀ ਆਰਟਿਸਟ ਹੈ ਹਾਂ ਜੀ ਫਿਲਮ ਸਟਾਰਟ ਹੈ ਪੈਸੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲੈ ਪੈਸੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਛੱਡਾ ਚੁੱਕੀ ਜਾਣੀ ਸਲਾਦ ਆਉਂਦਾ ਨਾਲ ਕੋਈ ਭੈਣ ਦੀ ਫੋਟੋ ਦੇ ਦਿਓ ਚਾਰ ਪਾਵੇ 10 ਕਿਲੋ ਵਾਣ ਇਹ ਤਾਂ ਲੱਗੋ ਨਾ ਸਾਈਕਲ ਤੇ ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਰੋਸਟ ਕਰਾ ਲਿਓ ਚੱਲ ਜਾ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਭ
सामने चबारा जेड़ा तो घूम के आ गए सामने चबारा हरे रंग का गेट आ हाँ। ते दो खिड़कियां ने हां जी सोहणियां कुड़ियां रंग चिट्टा हां जी वो ते ताड़ा घर नहीं बैठा बैठा ते उधर डाले चला ते नुकरे ला साडे घर नहीं साहब जी की करना उन्हें दा की करना उन्हें बुला ओए चल गाड़ियां मशूका ने चल घर ते निकल इथों तू ते ना हाथ ला सारा साड़ता ही की मतलब परे रह तू ओए अंदर गाड़ियां मशूका ने मैं केड़ा मैं खंगांगा मेनू कड़ देना तू ना भी खंगेगा ते असि तेनू कड़ देना चल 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 भाग ते तू जरा छाते आ की करना कां कठे होए कहंदा साडा मामा नहीं लभण दिंदा मैं ते अंदर जाके समझा मैं साहब जी हां साहब जी की है ताड़ी मशूका आ रही है हां सिर ते जरा गिल्ली टाकी टुकी मार लो जलस जलस है हाय फटाफट छड्डो उन्हूं मुसलमान तपे बैठे मीट मारो छड्डो ले ले बुलाओ हां लैला अंदर आ जाओ हां हेलो अच्छा मैं समझा कह रहे हेलो मैं कहा अरे लैला फंसेगी तो मैं सारी रात आएगी नहीं जा रही है बीबी जी जाहिल ये वाला हेलो अच्छा ये वाला हेलो हां कसमे बीबी जी ताकते बारी दे विचो वेख वेख के मैं हैरान परेशान होया अच्छा आज सचमुच ही है जी देखया बड़ा अच्छा लग रहा है सच्ची हां कद कटाओ किसी दी नहीं इनी पहुंच हुंदी एहो जी कुड़ी गली चो लंघ दी अगले दे वेड़े च झातियां मारनी हुंदी की करन डए ओ ओ अगला भावे उथे लोटा लेके बैठा होवे कसम खाओ ऐसा हो सकता है वैसे ही कहा है तुसी मेनू पहचान नहीं रहे तुम वही नहीं जो खत देने के लिए आते थे नंबर वाया मेनू नहीं के सारे खत तुम ही तो देते थे हां जी तो फिर इसको ऐसे नहीं ऐसे रखो अपना ही फिकर पिया और किसे दा कोई फिकर नहीं अच्छा बुलाओ ना इनको बीबी जी है कौन है कजन है मेरी मैं दे दियो मैं ठीक करावांगा क्यों तुम्हें दे दे देखी तुम्हें दे दे तो मेरे सिंग निकले ये मैं दे दे शक्ल देखो अपनी शक्ल नु झड़ सेरा आ जाना अच्छा सेरे पीछे नेरा आ जाना जदों सवेरे टेंटा ले लगणा इना बिल पड़ा इधर सारिया साडे क्लास पूरे कराओ उठ मामा लगला चंगड़ी 35 रुपए खा के मावा भैन दिया गंदिया गाला कढ़ के गई इन कुड़िया तू ए रिस्क लैन दई मेरे जानू को अगर कुछ कहा केड़ा तेरा जानू है नाई दे ओ सुस्तरे वर्गा मुंह है जेड़ा उन्हें गुसलखाने के उत्ते रखा बेवकूफ आदमी पागल नहीं जेड़ी काले रंग दे मर गई है हाँ।
ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਕਦਰ ਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕੀ ਜੀ ਇਹ ਠੰਡਾ ਹੁੰਦਾ ਅੱਖਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਬੇਵਕੂਫ ਆਦਮੀ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਇਹ ਘਬਰਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਤੋਂ ਕਿਉਂ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਵਾਹਕ ਰੰਗ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਹਰ ਰੰਗ ਤੇ ਚੜ ਜਾਂਦਾ ਕੀ ਸਮਝੇ ਨਾਲੇ ਕਾਲਾ ਬੰਦਾ ਅੰਦਰੋਂ ਚਿੱਟਾ ਹੁੰਦਾ ਅੱਛਾ ਕਹਿੰਦੇ ਕਦੀ ਸੰਘਾਰਾ ਵੇਖਿਆ ਜੇ ਸਮਝ ਲੋ ਜਿਵੇਂ ਤੂੰ ਵੇਖਿਆ ਉਵੇਂ ਦੱਸ ਉਹਨੂੰ ਹੁਣ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਬੀਬੀ ਜੀ ਕੀ ਖਾਓਗੇ ਕਾਫੀ ਲਿਆ ਆਪਣਾ ਤੁਸੀਂ 7 ਅਪ ਫੈਂਟਾ ਸਪਰਾਈਟ ਚਾਹ ਇਹ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪੀਣੀ ਇਹ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪੀਣੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛ ਬੇਵਕੂਫ ਆ ਚੁੱਪ ਚੁੱਪ ਸਾਲਿਆ ਮਹਿੰਗਣਾ ਖਾ ਕੇ ਕਹੀ ਜਾਂਦਾ ਮਲੋਕ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਵੇਂ ਦੇ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਏ ਕੀ ਤੇਰੀ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਕਦੋਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪੜਿਆ ਲਿਖਿਆ ਤੈਨੂੰ ਅਦਾਲਤ ਵੜਨ ਕੌਣ ਦਿੰਦਾ ਤੂੰ ਤੇ ਮੁਜਰਮ ਨੂੰ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਨਾ 100 ਰੁਪਈਆ ਦਿਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਸੇ ਵਕੀਲ ਦਾ ਦੱਸਾਂਗਾ ਨਾ ਮੈਂ ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਨਾਲ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਬੇਵਕੂਫਾ ਅਗਲੇ ਨੂੰ ਦੱਸੀ ਦਾ ਗਾਈਡ ਕਰੀਦਾ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਸੁਣ ਜੀ ਕੁੜੀਆਂ ਮਹਿਮਾਨ ਆਏ ਨੇ ਹੈ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਤੂੰ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਚਰਗਾ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਜੀ ਖਲੋਤੀ ਉਹ ਨੰਗਾ ਜਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਮੈਂ ਤੇ ਕਰ ਹੁਣ ਲੈ ਵੇਖਲੀ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਇੱਧਰ ਹੋਇਆ ਹੀ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਬੜਾ ਬਦਤਮੀਜ਼ ਆਦਮੀ ਯਾਰ ਚਰਗਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਸੀਖਾ ਲੈ ਅੱਛਾ ਉਹ ਤੇ ਬੋਟੀਆਂ ਲਵਾਣੀ ਆਈ ਜਾਂ ਉਂਚੀ ਇਹ ਸਾਤੀਆਂ ਸ਼ਾਇਦ ਕੰਧੇ ਉੱਤੇ ਲਾਉਣੀਆਂ ਉਹ ਸੀਖਾ ਹੇ ਸੌਰੀ ਹੋਰ ਕੁਛ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸੀਖਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਕੜਾਈ ਲੈ ਕੇ ਆ ਕੜਾਈ ਕੜਾਈ ਸਾਦੀ ਕੇ ਕੁੰਡਿਆਂ ਵਾਲੀ ਮਾਮਾ ਕੁੰਡਿਆਂ ਵਾਲੀ ਲਿਆ ਹੱਥ ਸਾੜ ਨੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਥੱਲੇ ਮਸਾਲਾ ਜ਼ਰਾ ਹਲਕਾ ਰੱਖਾਂ ਸੱਤ ਇੱਕ ਤਾਂ ਬਣਾ ਲਿਆ ਮੈਂ जानू वैसे तुम्हें भी यही मिला था ना पूरी दुनिया में हर जगह मेरी इंसल्ट करवा देती हो बॉयफ्रेंड देखो जरा की मतलब की है बॉयफ्रेंड ऐसे होते हैं बॉयफ्रेंड कितना प्यारा तो है अगली नू पता पुख्ता रंगे ना लखना ना ओदी जान छुटने अच्छा चलो नईम को बुला हां नईम के लिख बैठा आना ना मेरी कब्र पे कभी तुम अकेले क्यों मैं बेतबारा जा बंदा वो आए घर में हमारे खुदा की कुदरत कभी हम उन्हें कभी अपने घर को देखते हैं मेरे दिल के तार बजे बार बार मैं लम्हे आ पाके मेरी मत मार गलत हो गया पता नहीं लगा कहते की लिख बैठा ये बड़ा बड़ा शायर हाँ जी हाँ जी बहुत बड़ा शायर जी। अच्छा जी सागर सदीकी दे अंडे कढ़ाए सन उन्हां चो निकलिया वाकई ਇਹ ਕਿਨੇ ਮੁਖਤਾਰਾ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਹਾਂ ਓਏ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕੀ ਨਾਜ਼ਮ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰਾ ਜਾਨੂ ਹੈ ਲੈ ਜਾਨੂ ਜੀ ਹੋ ਜਾਣਾ ਮੂਹਣੇ ਉਹਨੂੰ ਕਿ ਮਾਮੂ ਕਰਤਾ ਕੀ ਗੰਜਾ ਮੰਜਾ ਉਹ ਤੇਰੇ ਵਾਲੀ ਸਿਆਣੀ ਉਹ ਗੰਜੇ ਦਾ ਮੰਜਾ ਵੀ ਆ ਗਏ ਤੇ ਯਾਦ ਕਰਾਇਆ ਬੇਵਕੂਫਾ ਭੁੱਲ ਜਾ ਕੌਣ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹੈ ਹੈ ਓਏ ਕੀ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਗਲਤ ਇਤਲਾਹ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਬੰਦੇ ਮੁੱਕਣ ਲੱਗੇ ਨੇ ਕਾਲਾ ਬਠੀ ਗਏ ਮੇਰੇ ਹੀ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕੀ ਓਏ ਗਿਜਣ ਡਈ ਓਏ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਾਨੂ ਆ ਵੀ ਕੋਈ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਏ ਲੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਬਿਆਨ ਅਲਫੀ ਲਿਖਾ ਲਓ ਮੇਰਾ ਸ਼ੋਭਾ ਨੇ ਬਿਆਨ ਅਲਫੀ ਲਿਖਾ ਲਓ ਭੈਣ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਹੋ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਅਗਰ ਆਪ ਕਹਤੀ ਹੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਬਾਜ਼ੌਕ ਹੂੰ ਜੀ ਜੀ ਅਦਬੀ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਵਾਂਗਾ ਹਾਂ ਹਾਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਲਾ ਲਓ ਜ਼ਰਾ ਜੀ ਕਿਉਂ ਤੁਸੀਂ ਖਾਣੀਆਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਦਾਤ ਵੀ ਦੇ ਰਹੀ ਲੋ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਫਿਰ ਦਾਤ ਮਜ਼ਾਕ ਨਹੀਂ ਉਹਦਾ ਮੇਰਾ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਐਡਵੋਕੇਟ ਆ ਉਹਨੇ ਮਰਨਾ ਹਾਂ ਆਦਾ ਐਡਵੋਕੇਟ ਅੱਛਾ ਜੀ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਜੀ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਕਿ ਬੱਤੀ ਆਉਂਦੀ ਏ ਬੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਵਾਹ ਉਹੀ ਹਨੇਰੇ ਦੀ ਗੱਲ ਬੱਤੀ ਕੋਈ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਨੇਰੇ ਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਦੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਫਜ਼ੀਲਤ ਬੱਤੀ ਨਾ ਗਈ ਹੁੰਦੀ ਤੂੰ ਕਦੋਂ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਉਣਾ ਤੇਰੇ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਦੇ ਲੋਡ ਸ਼ੇਡਿੰਗ ਰਾਸ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਬੱਤੀ ਦਾ ਬੜਾ ਕੰਟ੍ਰਿਬਿਊਸ਼ਨ ਹੈ ਬੇਵਕੂਫਾ ਪੜਿਆ ਲਿਖਿਆ ਬੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਅੱਛਾ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਕਿ ਬੱਤੀ ਆਉਂਦੀ ਏ ਬੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਏ ਹਾਂ ਇਹ ਟਰਾਂਸਫਾਰਮਰ ਵਿੱਚ ਨੁਕਸੇ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾ ਤੂੰ ਘਰ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਸੁਣਾਉਣ ਦੇ ਹੋਏ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਪੇਸ਼ਾ ਹੀ ਅਲੱਡਾ ਵਕੀਲ ਆ ਮੇਰਾ ਕੀ ਤਲਕ ਸ਼ਾਇਰ ਹੋ ਜਾਣੀ ਰੁਖ ਸੇ ਹਟਾ ਨਕਾਬ ਦੇਖੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸੂਰਤ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਤਨੇ ਹਸੀ ਹੋ ਜੋ ਬਨ ਬੈਠੇ ਹੋ ਖੁਦਾ ਕੁੰਡੀ ਨਾ ਖੜਕਾ ਸੋਣਿਆ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਅੰਦਰ ਆ ਕੀ ਆਪ ਕੈਸੀ ਬਕਵਾਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ
आप ही जानू, आप ही बकवास करें ना। लाइट टच ठीक है जी। कभी कभी मैं बैठे बैठे जीवें ताड़ी मर्जी कभी कभी मैं बैठे बैठे गुम हो जाती हूँ। वाह। कभी कभी मैं नहीं रहती तुम हो जाती। वाह बहुत अच्छे, समझ नहीं आई, बहुत अच्छे। जैसा आपका शौक है। लो जी इत्थे मुशायरा होया भाई जान कदरदान, मेहरबान 2 मिनट मेरे तो अज्जो फरमाना, 3 मिनट बाद मैं बस तो लै जाना। शेर इत्थे हो रहे ना जी, आपके लिए शेर अर्ज की, आपके लिए। तू उधर हो चिकड़ सोप, अरे हो ये लै दे, कुड़ी ना खलोगे ओदा भी बिड़ा करा करन ने। आपके लिए शेर है, दोनों के लिए सराकी का शेर है, जरा गौर फरमाइए। तीन चावा फड़ लिया भाई। अच्छा। शेर है ताड़े दोनों ने जी, के वफा के बदले वफा करे सा, प्यार के बदले प्यार करे सा, गरीब आदमिया 20 मिनट अंदर आओ सारी जिंदगी दुआ करे सा। साढ़े मुशायरे दे शेर ही फेर गया। भाभी हाथ बुलावे 300 लगा मना क्यों नहीं डी गंजस्तान के भाभी तेरी जान। इन्हां दीआं गल्लां ते मुकनियां नहीं, आ जाओ चैंबर च बैठने। बाथरूम का ना चैंबर रखे उसे अगरबत्तियां भी लाइया, फरनैल भी रखी आ। बगैर तो वह सुकड़े ही होंगे, जमदे की हो जानू। और जिस किस्म नाल डिग गया मेरिया नजर चो डिग गया है। जानू जी सुनाए ना, ये ताडा जानू है। हाँ। तू नहीं जानी के वडीत कल लवे ओ बीबी, ए ब्याह कराने वालों तो रक्षे का इंजन खोल के बैठी जाए, गलास च मेंगण पा के सोचन डे, पहली डिस्प्री ना जी नहीं खुरदी साले। मैयत वाले घर जाके पूछन डे, चाचा जी ढोलों वाले पहुंच गए ना। हर बंदा बेइज्जती करदा, बेइज्जती करनी ओ उहने ओ तैनू कहंदे ट्रेन च बह के ते टीटी नू कही जांदे, चाचा जी मोटर वे था नहीं जाणा। तेरे तो वखरा कार बनावा ते काफर आखी, मेरी पूजा इस कमी आवे ते काफर आखी, तेरी सोच होवे के मर जावा मैं ते तेज खंजर दी लौट कोई ना, खुदा गवाह है तू आख के बदले मैं मर ना जावा ते काफर आखी। तू मर ना जावा ते काफर आखी, एदा व्याह मेरे ना करा दे, बच्चियां दी लैंड ना ला दा ते काफर आखी। तू अपने घर दा बुआ खुला रखी, जे मैं वार ना जावा ते काफर आखी। चलो ठीक है, तो जी नु काफर आ ना। शायरी हो रही है, शायरी हो रही हो रही, गजलां लिखण डए आ। ये गजलें भी नहीं है, लै दे बगलोल जिया। ये सारियां नहीं है, ये चवले हैं। माशाल्लाह नो चवले, किसी दा जबली है। आपके लिए दोनों के लिए शेर है अच्छा सा जी। अभी तुम तिफले मकतब हो संभालो अपने जोबन को, अभी तुम तिफले मकतब हो संभालो अपने जोबन को, ये तोते कच्ची फसलों को बड़ा बर्बाद करते हैं। करनी दी अज भरनी पै गई, करनी दी अज भरनी पै गई, भरनी दी अज करनी पै गई, की टाइम आ गया मोहम्मद बख्शा, मिठी खीर पका के ना कुत्ते आगे धरनी पै गई। अच्छा यार मेरे वाली भी तू ही खा ली, मैं जा मारता। तेरी गल करन दी, मैं एडवोकेट हूं, उन्हें मरना। अच्छा एडवोकेट क्या है, अब करते क्या है? आपने मुझे नहीं पहचाना? नहीं, ये माय बेस्ट फ्रेंड। आपने मुझे बिल्कुल देखा नहीं टीवी पे? टीवी पे नहीं देखा कि नहीं? जिदा टीवी ताड़े घर पता नहीं जिन्हें लेके दिता, तुम कुछ लिए
चाचे नु पूछ लिए, पट्टी सानू पूछ लिए, किनु पूछना, आंटी नु पूछ लिए। 38 इंच दा टीवी है ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲਾ? ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਯਾਰ, ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੂੰ ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਫਿਰ ਸਾਰੀ ਰਾਤ? ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਟੀਵੀ ਨਹੀਂ ਯਾਦ, ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਟੀਵੀ ਛੱਡੇਂਗੀ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਯਾਦ ਹੋਏਗਾ। ਬਕਵਾਸ ਮਤ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਫਿਲਮੋਂ ਮੇ ਕਾਮ ਕਰਦਾ ਹੂੰ ਮਮਤਾ ਖੁਸ਼ ਕਰਨੀ। ਬਦਤਮੀਜ਼ ਮਮਤਾ ਖੁਸ਼ ਕਰਨੀ, ਉਹ ਰਾਨੀ ਅਗਰਬਤੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਕਜ਼ਨ ਕੇ ਸਾਥ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਲੈ ਤੇਰੀ ਕਜ਼ਨ ਕੇ ਸਾਥ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਕਰੀਏ ਫਿਰ। ਹੋ ਮੈਂ ਫਿਲਮੋਂ ਮੇ ਕਾਮ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਮੈਡਮ। ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਬ੍ਰੇਕ ਫਿਲਮ ਸਟਾਰਟ ਜੀ। ਆ ਐਵੇਂ ਪੈਟਰੋਲ ਪਾ ਦੇਣਾ ਮੇਰੇ ਤੇ। ਆਰ ਯੂ ਫਿਲਮ ਸਟਾਰ? ਓ ਯੈਸ। ਰੈਲੀ ਰੈਲੀ ਕਸਮ ਸੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦੇ ਪਾਲਾ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰ ਨਹੀਂ ਆਣ ਦਿਆ। ਫਿਲਮਾਂ ਅੰਨੇ ਬਾਅਦ ਚੱਲਣ ਦੀਆਂ ਮੇਰੇ। ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਬਾਤ ਬਤਾਏ ਨਾ, ਪੁੱਛੋ ਇਹ ਜੋ ਇੱਕ ਫਿਲਮ ਹੋਤੀ ਹੈ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਮੇ ਬਣ ਜਾਤੀ ਹੈ? ਇਹ ਤਾਂ ਘੁੱਤੋਂ ਨਾ ਆਵੇ 30-35 ਮਿੰਟ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ। ਕੀਆ ਹੈਗੜੇ ਨਾਲ ਕੀ ਮਾਮਾ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਫਿਲਮਾਂ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਮਰਜ਼ੀ ਲਾਵਾ। ਸ਼ੇਰ ਕੋਈ ਅੱਛਾ ਸਾ ਉਹ ਸੁਣਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਕਰ ਲੈ। ਹਮਨੇ ਵੀ ਹੈਪੀ ਨਿਊ ਇਅਰ ਕਹਿਣਾ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਕੋ। ਤੋ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹਾਂ। ਦੀਦਾਰ ਕਿਆ ਗਿਰੀ ਮੇਰੇ ਖਸਤਾ ਮਕਾਨ ਕੀ? ਅੱਛਾ ਦੀਦਾਰ ਕਿਆ ਗਿਰੀ ਮੇਰੇ ਖਸਤਾ ਮਕਾਨ ਕੀ, ਲੋਗੋ ਨੇ ਮੇਰੇ ਸਹਿਨ ਮੇ ਬਿਸਤਰੇ ਵਿਛਾ ਲਿਏ। ਆ ਮੇਰਾ ਸਰਾਣਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣ ਡਿਆ। ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਹੈ। ਓਏ ਚੱਲ ਦਫਾ ਹੋ ਸ਼ਾਬਾ ਚੱਲ ਅੰਦਰ। ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਨਹਾਉਣ ਲੱਗਾ ਜਾ। ਹਮਾਮ ਤੇ ਨਹਾ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਿਆ, ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਸਾਬਣ ਮੋਢੇ ਤੇ ਤੌਲੀਆ ਰੱਖ ਕੇ ਆਪ ਨਹਾਣ ਤੁਰ ਪਿਆ। ਤਬਾ ਬਹੁਤ ਬੋਲਤਾ ਇਹ ਬੀਬੀ। ਇਸੇ ਗੱਲ ਦੇ ਪੈਸੇ ਮਿਲਦੇ, ਹੋਰ ਇੱਥੇ ਨਲਕਾ ਲਾਉਣ ਆਇਆ? ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਮਿਲਦੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿਲਦੇ ਹੁੰਦੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਮੇਰੀ ਬਾਤਾਂ ਕਈ ਮਿਲਤੇ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਕਹਿ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਚੱਲ ਚੱਲ ਉਹ ਕੁੜੀਆਂ ਖੁਸ਼ ਨੇ, ਤੂੰ ਮਾਮਾ ਲੱਗਦਾ। ਮਾਮਾ ਨਾਲ ਮੂੰਹ ਪਰੇ ਕਰ, ਜਰਾਬਾਂ ਦੀ ਬਹੂ ਆਉਣ ਡਈ ਆ। ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਐਡਵੋਕੇਟ ਸਾਹਿਬ ਹੱਜ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਜਨਾਬ। ਆਹੋ ਯਾਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੱਜ, ਇੱਥੇ ਰੋੜੇ ਵਜੇ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਪੱਲਾ। ਬਾਜੀ ਕਾਫੇ ਬਾਜੀ ਕੀ ਬਰਾ ਕੀ ਬਾਜੀ ਬਾਜੀ ਕਿਹੜੀ ਬਾਜੀ? ਉਹ ਖਤ ਨੇ ਜੋ ਲਿਖਾ ਥਾ ਬਾਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਇੱਧਰ ਤੇ ਵੇਖ ਯਾਰ, ਬਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਕਿਸੇ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਦੋ ਨਹਿਰਾ ਜਾਣ ਡੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਛੱਡਾ ਬਾਜੀ ਦਾ ਅਸਲ ਗੱਲ ਬਾਜੀ ਕੀ ਹਾਂ ਕਿ ਬਾਜੀ ਕਿਹੜੀ ਬਾਜੀ? ਤੂੰ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਜ਼ਮਾਨਤ ਹੋਈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਜਦੋਂ ਗਿਫਟ ਲੈ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਚੋਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪਰਸ ਖੋਲਿਆ। ਚੋਰ ਨਸਿਆ, ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਬਾਜੀ ਪਿੱਛੇ ਦੌੜੇ ਨੇ। ਹਾਏ ਬਾਜੀ ਭੱਗ ਗਈ, ਗੱਲ ਫੈਲ ਗਈ। ਆ ਜਾਣਗੇ 3-4 ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ। ਹਾਏ ਮਤਲਬ ਹੈ ਘਰ ਮੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਹਾਂ ਹਮ ਦੋ ਲੜਕੀਆਂ ਔਰ ਇਹ ਦੋ ਲੜਕੇ।
की हो गया मुंडे और मना लेने क्यों मार लिया क्यों पजा यार देखे कादा वकील हो तू मेरी बात सुने हम बहुत मासूम लड़की है हम तो केबल भी नहीं देखते बिल्कुल ठीक है मासूम लड़की तेरी कोई मां भैन नहीं बाजी चाहिए यार छो बाजी तेरे से मैं नौकरी लगी है लाख रुपया महीना तनखा काम भी सौखा जे है लाख रुपया महीना तनखा हाँ जी काम दस काम की काम तू कराची जाना पैना तू काम दस कराची जेडे समंदर की छल जो पानी आंदा ना आहो ओनू वेपर ना अंदर करना तेरे लिए भी नौकरी लगी 2 लाख रुपया महीना तनखा 2 लाख रुपए महीने तनखा दी नौकरी काम भी सौखा है काम की करना सवेरे सवेरे खंबे ते चढ़ के गिली टाकी मार दी तारा ते तेरे दंद निकले हो लोगों ने कहना काम खुश है ताकि पहली तनखा पहली पेंशन होर की लैनी होर की लैनी वाह जी वाह सफाइयां ते मैं सारियां कर वाह जी वाह जी मेनू शैला कहंदे ने जी मेनू शैला दा खामत कहंदे ने तारीफ उस खुदा दी जिने तानू बनाया साडी अरी ते मजदूर लगे ही रहे जी बार ओ रिजल्ट बिल्कुल सही नहीं आया जी ओ देखो सीनरी किड्डी अच्छी हां ओ देखो गुलदार हां देख रही हां की खैर है ओ देखो सोफा लकड़ी दा जी जेड़ी शैतान करी कटवा दे कोई शैतान करी है तन ते पता ही है किचन दे बेचे एक चूहा जी बड़ा तंग करता है सारियां रोटियां टुक जांदा ती कड़िकी लाओ ना कड़िकी लाई दी है जी ओ फिर निकल जांदा तुहाड़ी कड़िकी दे स्प्रिंग ढिल्ले ने चूहा चला के ओ एडा चला गया रोटी भी लाया ते आ भी निकल जांदा है आ करके ਮਾਂ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕੜਕੀ ਚੰਗੀ ਜੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਵੱਡੀ ਕੜਕੀ ਲੈ ਆਇਆ ਕਰਕੇ ਉਹ ਵੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਆਇਆ ਕਰਕੇ ਖੋਲੋ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਲੈ ਜਾ ਨਾਲ ਕਰਕੇ ਤੈਨੂੰ ਨਿਕਲ ਜਾਏਗਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਪਲੀਜ਼ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੋ ਨਾ ਜੀ ਬਸ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਜੀ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਅਮੀਰ ਆਦਮੀ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਜੀ ਬੜੇ ਬੈਂਕ ਬੈਲੈਂਸ ਬੜੀ ਦੌਲਤ ਕਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਬੈਂਕ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਆਉਂਦੇ ਆ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ कपड़े बाहर नेरी चुट के आए सन ए कार मेरा अपने जी करोड़पति आदमी है अच्छा ਇਹ ਤਸਵੀਰ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਤਸਵੀਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਆ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਮੇਰਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰੇ ਪਰਦਾਦਾ ਜੀ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਰਦਾਦਾ ਜੀ ਜੀ ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਦੁਬਈ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅੱਜ ਕੱਲ ਉੱਥੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਊਠਾਂ ਦੇ ਚਲਾਨ ਛੜਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜੋ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹ ਹੀ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੈਠੋ ਮੈਡਮ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ ਸਰ ਉੱਤੇ ਬੈਠੋ ਨਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਸੋਫੇ ਤੇ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਬੈਂਦਾ ਅਮੀਰ ਆਦਮੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬੈਂਦਾ ਸੋਫਾ 1500 ਦਾ ਜ਼ਮੀਨ ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਮਰਲਾ ਮੈਂ ਵੀ ਥੱਲੇ ਹੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਆ ਛੱਡ ਦਿਓ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਥੱਲੇ ਹੀ ਆ ਜਾਣਾ ਜੀ ਮਜ਼ਾ ਤੇ ਟਕਾਏ ਨੇ ਉੱਥੇ ਐਂ ਕਰਕੇ ਬੈਠ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਬੜੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਅੱਛਾ ਬੜੀਆਂ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਮਿੱਲਾਂ ਕਿਹੜੇ ਰੋਡ ਤੇ ਕਦੀ ਮਸਰ ਖਾਦੇ ਨੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਚ ਰੋਡ ਆਉਂਦਾ ਉਸ ਰੋਡ ਤੇ ਨੇ ਬੜੀਆਂ ਮਿੱਲਾਂ ਸਾਡੀ ਸ਼ੂਗਰ ਮਿੱਲ ਨੇ
अच्छा लच्छे बनाई गए एडी को मुझे करके लच्छा ला जी तुसी मिलन के लो आए जी मैं वहीद नु असल दे विच मैं आप करोड़पति आदमी है जी अच्छा पैसे नु कदी अहमियत ही नहीं दीती वाह पैसे ला दे मैं पसीना पूंछ के सुट देना पैसे नाल 1000 रुपया है जी हां जी दे उधर हेलो बड़ी मेहर आवे सुन ए की तू मैं कदी अहमियत नहीं समझी ओ हेलो ए की कीता ही की होया तेनु पता है पैसे कितने मुश्किल से कमाए जांदे ने सारे नु पता है बड़ी मेहनत ने कमाया मैं किन्नी कु मेहनत है तवा लो गंदा हो गया मैं चुक लवांगी छोड़ दियो मैडम की करते पे गंदा हो गया नो मैं बड़ी मेहनत ना कमाया मैं चुक रहना जे तुसी एवें तू की इत्थे कर रहे हो वड्डे च चल बाहर जाके खेल चल चल बाहर की कर रहे तू चल चल मैं तो चुक लगा मैं के लास्ट तक अंदर कर ले चलो हौली हौली पहुंच ही गए बाबू इधर बुलाना मैं हुण हां जी आओ जी कौन है इधर से आओ जी सर आ गया जी सर प्लीज अको खराब हो गई सी अस्सलाम वालेकुम हेलो छोटे छोटा ना गई मैं ठंड ना इकट्ठा होया तन दस दियां चार बारिशां लग लंदे मेरीयां खुलणियां वेखी तू वैसे ही बड़ा खुले होया है हाला ने दसया हां चलो गरीबा चाय दा इंतजाम की गरीबा चाह की इधर आओ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਕਰੋੜਪਤੀ ਆਦਮੀ ਆ ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਵੇ ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਕਹੋ ਕਿ ਕਰੋੜਪਤੀ ਏ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਿਆਂਗਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਪੈਸੇ ਦੇਣੇ ਨੇ ਇਹ ਕੌਣ ਏ ਮਾਲਕ ਲੱਗਾ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਵਾਲਾ ਮਾਲਕ ਹੀ ਬਣੀ ਫਿਰਦਾ ਮਾਮੇ ਹਾਂ ਕੀ ਮਾਲਕ ਲੱਗਿਆ ਉਹ 18-19 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੇ ਤਾਂ ਮਾਲਕਾਰ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਅੰਮੀ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਸੀ ਨਾ ਹਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ सड़क जनाजा पिया सारे बंदे वजू करन दे ए जाके जनाजे नूं कही जांदा ओए निकल जा हाली भी टाइम है गई चिड़ियाघर ने 50,000 रुपए महीने ते नौकरी की 60,000 करता कहता काम की करना वो कहते सा रिछ मर के खल पा के तू तमाशा कर लै बच्चे सुन यह कहता ठीक है खल पा के तमाशा कर लिया ਸ਼ਾਵਾ ਜਵਾਨਾ ਸ਼ਾਵਾ ਆਟਾ ਲੈ ਆਵੀ ਹੋਰ ਇਹ ਰੇਜ ਕਰਕੇ ਛਲਾਂਗ ਵਾਲੀ ਉੱਡ ਕੇ ਸਿੱਧਾ ਸ਼ੇਰ ਦੇ ਪਿੰਜਰੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਰੌਲਾ ਪਾਤਾ ਉਹ ਸ਼ੇਰ ਹੀ ਉਹ ਲੋਕੋ ਬਚਾਓ ਸ਼ੇਰ ਹੀ ਉਹ ਸ਼ੇਰ ਨੇ ਰੱਖ ਕੇ ਚਪੇੜ ਮਾਰੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕੁੱਤੇ ਦੇ ਆ ਪੁੱਤਰਾ ਮੇਰੀ ਵੀ ਨੌਕਰੀ ਗਵਾਉਂ ਓਏ ਰੱਖ ਕੇ ਚਪੇੜ ਮਾਰੀ ਉਹਨੇ ਚੱਲ ਅੰਦਰ ਚੱਲ ਅੰਦਰ ਫਸਾਇਆ ਦਾ ਬੰਦਾ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਾ 2 ਮਿੰਟ ਦਰੀ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਆ ਜਾ ਇਹ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠਾ ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਵਾਪਸ ਆ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਦੇਰ ਬੈਠਾ ਰਿਹਾ ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਹੱਸ ਕੇ ਬੁਲਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ मैं फोटो खिंचन डे जिस तरह तू कमाया मैं सारे दसा मेरी तार भी खिंच के लै गया जवाई नू कीता ही मैं बोल रहा हां जी शालीमार किवें जाणी साढ़े तीन अवामी साढ़े चार तेजगांव साढ़े छे उन्हें जी जाना जी उन्हें मार जा लैणा पार कर दी जल दौड़ के ना पिछोर तो चाह लै गया मामा उथे भेज जिथो चाह भी आ जाए मैं भी आ जा
ਬੰਦਾ ਲੈਣ ਚਾਹ ਜਾਂਦਾ ਘੰਟਾ ਵੱਧ ਲੱਗ ਜਾ ਪਿਸ਼ੌਰੀ ਕਾਵਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਚਾਹ ਚਾਹੀਦੀ ਨਾ ਤੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਮੇ ਯਾ ਕੁੜੀਆਂ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਕਾਲੇ ਨਾ ਫਸੀ ਤੇ ਨਾ ਫਸੀ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੀ ਯਾਰ ਮੈਂ ਨੇਰੇ ਚ ਡਿੱਗ ਪੈਣਾ ਯਾਰ ਉਹ ਸਹੀ ਉਹ ਵੈਸੇ ਹੈ ਛੋਟਾ ਉਹ ਛੱਡ ਦੇ ਤੈਨੂੰ ਗਲਤਫਹਿਮੀ ਹੋਈ ਆ ਮੈਂ ਦੁਪਹਿਰੇ ਬੋਤਲ ਲਵਾਈ ਆ ਕਿੰਨਾ ਦੇ ਮਗਰ ਪਏ ਆ ਸਿਆਣਿਆਂ ਨੇ ਪਤਾ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਕੀ ਚਿੜੀਆਂ ਦੀ ਨਾ ਵੋਟਾਂ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਨਾ ਹੋਟਾਂ ਦੀ ਇੱਥੇ ਕੰਜੇ ਗੁੰਜੇ ਵੀ ਚੱਲ ਜਾਂਦੇ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਹੈ ਯਾਰੋ ਨੋਟਾਂ ਦੀ ਆ ਜੀ ਹੈ ਆ ਸ਼ੇਰ ਲਗਾ ਟਾਂਗੇ ਦੀ ਟੇਪ ਤੇ ਨੱਚਣ ਵਾਲਿਆ ਚਲ ਬਕਵਾਸ ਕਰ ਰਹੇ ਯਾਰ ਆਪਕੇ ਲਈ ਇੱਕ ਸੁਤਲ ਸ਼ੇਰ ਲਿਖਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵਾਲੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਜੀ ਇਰਸ਼ਾਦ ਇਰਸ਼ਾਦ ਤੇ ਖਲੋਤਾ ਮਲਤਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਲਾ ਹਾਏ ਉਹ ਤੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਆ ਤੇ ਬਗੈਰ ਤਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਲੈ ਜਾ ਹਾਂ ਹੋ ਉਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰੀ ਹਾਂ ਹੈ ਸਲਾ ਮੈਂ ਮੱਝ ਵੇਚਣਾ ਮੈਂ ਗਾਂ ਵੇਚਣਾ ਵਜਾ ਕੀ ਨਸ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਵਜਾ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਯਾਰ ਸ਼ੇਰ ਬਸ ਜੋ ਆਦਮੀ ਹੋ ਯਾਰ ਜੀ ਸਰ ਮੈਂ ਮੱਝ ਵੇਚਣਾ ਮੈਂ ਗਾਂ ਵੇਚਣਾ ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਵੇਚਣਾ ਤੂੰ ਮੱਝ ਵੇਚਦਾ ਤੂੰ ਗਾਂ ਵੇਚਦਾ ਤੂੰ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਵੇਚਦਾ ਸਾਡਾ ਸੰਡਾ ਹੈ ਤੂੰ ਤਾਂ ਵੇਚਣਾ ਚੱਲ ਜਾ ਪਤਾ ਕਰ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਾ ਲਿਖ ਬੈਠੇ ਕੀ ਲਿਖ ਬੈਠਾ ਪਤਾ ਕਰ ਦਾ ਇੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੀ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਜਾ ਤੂੰ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਤੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਠਾਇਆ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਲੇਟ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਂ ਲਠਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀ ਮਤਲਬ ਬਸ ਉਤਾਰ ਆ ਗਿਆ ਹਨਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੱਲ ਇਕੱਠੇ ਚੱਲਾਂਗੇ ਹੁਣ ਗਾਣੇ ਜੇ ਤਿਆਰ ਕਰਨਾ ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ ਗਾਣਾ ਤਿਆਰ ਅਸੀਂ ਆਪ ਕਰਾਂਗੇ ਦੋਵੇਂ ਆ ਸੁਣ ਅੱਲਾ ਜੁੱਤੀ ਟੋਕਣ ਲਾਵਾਂ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੈਨੂੰ ਹੋਣਾ ਕੀ ਆ ਚਲੋ ਆਪਣਾ ਸਾਜੋ ਸਮਾਨ ਚੁੱਕੋ ਕੀ ਮਤਲਬ ਤੇ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰੋ ਗੱਡੀ ਰੋਕੋ ਬਾਹਰ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਡੀ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਵਾਲੀ ਗੱਡੀ ਦਾ ਤਾਂ ਰਾਤੀ ਨੇ ਨਾਲਾ ਕੱਢਤਾ ਹੀ ਉਹ ਮੈਂ ਜੇ ਆਉਂਦੀ ਮੰਡਾ ਹੀ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਇਸੇ ਗਾਣੇ ਨੂੰ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਪਸ਼ਤੋ ਚ ਕਰ ਲਈਏ ਕਿਵੇਂ ਅੱਖਾਂ ਹੀ ਵੱਡੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨਾ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਕੰਨ ਤੇ ਸਿਗਣ ਲੱਗਣਾ ਆਪੇ ਹੀ ਖੁੱਲ ਜਾਣੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਪਹੁੰਚੋ ਗੱਡੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕੱਪੜੇ ਚੇਂਜ ਕਰਕੇ ਸਟੂਡੀਓ ਪਹੁੰਚ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਜਲਦੀ ਆਇਓ ਬਾਹਰ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰੀਏ ਠੀਕ ਹੈ ਬਾਹਰ ਹੀ ਵੇ ਮੱਲਾ ਉਹ ਜਿਆ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਤੂੰ ਹੀ ਉਹ ਜੀ ਹੋਣੀ ਕੀ ਲਿਖ ਬੈਠਾ ਦੱਸ ਕੀ ਲਿਖ ਬੈਠਾ ਸਾਲੇ ਦਿਮਾਗ ਮੰਨਣਾ ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਲਿਖਦਾ ਰਹਿਣਾ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਜੁੱਤੀ ਤੇ ਲਿਖ ਬੈਠਾ ਨਾਲ ਹੀ ਹੁਣ ਬਾਹਰ ਮੈਂ ਕਵਾਲ ਬਣ ਗਿਆ ਕੀ ਲਿਖ ਬੈਠਾ ਚਲੋ ਮੇਰਾ ਕਿਹੜਾ ਕੁਛ ਗਿਆ ਕੀ ਲਿਖ ਬੈਠਾ ਬੱਦਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਬੰਦਾ ਮਰ ਜਾਏ ਤੇ ਖਾਰਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਕੀ ਲਿਖ ਬੈਠਾ ਕੀ ਲਿਖ ਬੈਠਾ ਅੱਧੀ ਰਾਤੀ ਖੋਲ ਕੇ ਲੈ ਗਿਆ ਖੋਤਾ ਕੋਈ ਘੁਮਿਆਰਾਂ ਦਾ ਕੀ ਬਣਿਆ ਮੁਖਤਾਰਾਂ ਦਾ ਅੱਛਾ ਯਾਰ ਗੱਲ ਸੁਣ ਉਹ ਬਾਜੀ ਕਿੱਥੋਂ ਆਣੀ ਏ ਬਾਜੀ ਦਿੱਤੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਸੌਦੀ ਅਰਬੋ ਟੈਲੀਫੋਨ ਆਉਣ ਡਾਏ ਦੇ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਹਾਜੀ ਉੱਥੇ ਰੋੜੇ ਮਾਰਨ ਤੋਂ ਬੈਠੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੋ ਆਏ ਜਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਆਣੀ ਹੋਏ ਤੁਮ ਮਾਲਕ ਹੋਏਗਾ ਘਰ ਹੋਏਗਾ ਕਿਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਤੇਰਾ ਘੋੜੇ ਦੇ ਮਸਾਲੇ ਵਰਗਾ ਮੂੰਹ ਬੈਠਾ ਵੇ ਹੁਣ ਫੇਰ ਨਾਸ਼ਤਾ ਲੈ ਕੇ ਨਾਸ਼ਤਾ ਲੈ ਯਾਰ ਨਾਸ਼ਤਾ ਤੁਸੀਂ ਬੜਾ ਕਰਦੇ ਕੀ ਲਿਖ ਬੈਠਾ ਪੱਖਾ ਚੱਲਦਾ ਹਵਾ ਦਿੰਦਾ ਪਠਾਣ ਦਰਿਆ ਖਾਨ ਚੰਗਲ ਖਾਨ ਪਹਾੜ ਖਾਨ ਨਦੀ ਖਾਨ ਜਿੱਥੇ ਵਾਕਿਆ ਹੁੰਦਾ ਉੱਥੇ ਨਾਂ ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਕਿਆ ਬਾਰੇ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੋਤੇ ਕੀ ਹੋ ਕੀ ਕਿਆ ਨਾਮ ਹੈ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇਲਾਕੇ ਉੱਚਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ
अपने ਹਾਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਵਾਲੇ ਬੜੇ ਬਦੀਦ ਨੇ ਡਸਕੇ ਵਾਲੇ ਉਹ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ 30000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਲਾ ਆ ਤਮੇ ਸਫਾਤ ਕਰੋ ਕਾਲੀ ਚਰਨ ਉਹ ਕਾਲੀ ਚਰਨ ਨਹੀਂ ਬਾਲਾ ਜੀ ਨੇ ਪੈਸਾ ਨਿਕਾਲੋ 30000 ਰੁਪਏ ਪਰ ਗਫਾਰ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨਾ ਕਰੋ ਮੈਂ ਕਹਿਣ ਦੇ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਸਾਡਾ ਭਰਾਵਾ ਵਰਗਾ ਯਾਰ ਤੇ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰ ਪੈਸਾ ਨਿਕਾਲ बगैर तो छो नी जी फड़ी जाए चल कोई नी गुड्डू लता नड़ गई है मेरा पैसा टूटा होगा तो मैं बस कर तेरा कोई छोटा भरा होगा अच्छा ओदी लता लो 30000 का खर्चा करेगा कि नहीं मैं करूंगा भाई मैं करूंगा तो गुड्डू तेरा भरा है ओए एटा चिट्ठा मुंडा मेरा भरा नहीं हम दर्ती अब करेगा हम लगाएगा 30000 रुपए हम लगाएगा तेरी शक्ल ते देखी मैं इतनी देर तो शुक्र है मुझे नहीं पता था कि भाई मैं लेट हो गया कितना पैसा लेते हैं 30000 रुपए भाई 30000 रुपए मैं लगाऊंगा 30000 रुपए कोई गल नहीं ओले लवो जिन्ने मैं आराम ना लवा भी लो मैं हां ओ तू परे परे जा गए तू सिर्फ 5 तू 5000 लाना फिर तू आदि हो जाएगा ऊंचे नी में लाके जी भी खजल हुई वेखो लत्ता टूटन दी वे तो मेरी अखा अंदर चली गई बगैर तो तोड़िया भी मेरी लत्त जो तक मैं दौड़ भी ना सका ये 10000 रुपया रखो भाई 10000 रखो लत्त प्लास्टर होनी जनाब अच्छा 10000 का तो सीमेंट लग जाना और बगैर तो पक्का पक्का ही कटन लगे जे मैं परे परे किते ओए बात नहीं ये 5000 तूने होला ये 5000 रुपया और रखो अच्छा ये बाद में बाद में क्या लाज करवाओगे ना अच्छा किधर है हम दिल तर सारा हैं देखो आप ही खराब करते हैं किधर आगे करने हैं पासा लेन लगा ले ले पठान ने तो लेन नहीं देना आजी अल्लाह दा वास्ता जे मेरी ते इतनी तनख्वाह भी नहीं गई ओए ते दुनिया दी वाहद कौम है जेड़ी एडी को मकई नु भुल भुल के एडा फुल्ला बना जाके जिन्हें तू पैसे देते तू 500 होर देना मैं उंजी नाल लै जाना गुड्डू दी लत्ता टूट गई है अल्लाह ठीक कर देगा गोली मार देनी पैसे मिलने तेन की तकलीफ पैसे बाजी का की करना है बाजी का तो मैं सोचना कड़ी मुड़ी मेनू कुछ असला भरवाया कि मेरा ख्याल है कल किधर वेखिया सोनिया नहीं सकीना समीना फायदा यार
सोहनी लगन डे कुड़ी लग रही यार देखते सही जिंदगी मौत का मसला हो चुक लो फायदा चुकन का जो मैं आप ही तुर पैना आराम गल करो मैं कट के ना बटे तेरे मुंह तो मारने इतने रखे तोड़ने बदले यार मैं देखना अंदर जाके समझा दे तू मेरे ना तमीज ना गल करियो यार मैं तन्नू दसदा ओ चल अंदर चल यार चल ओ धक्के मारने मैं सिर्फ स्टार्ट आ चल अंदर तू ना हाथ ला मैं किथों फरनैल लग का फिरा ते धक्के ना तुसी बाजी बना रहे हो ना मैं एक शर्ते बनाऊंगा के जदों बच्चियां हूं बच्चियां नु मैं हाथ लावा गुल्ले मारे पप्पे का कमा तुसी नहीं गुस्सा कर ओ ते तन्नू दस रहे हां तू ते इस तरह रो पाऊंगा जिस तरह तू जम्मी है चुप अबे इतनी मना दी कुछ ना करा जाग पे मैं बगैर तो कले कले आओ तुम मेरी पर्सनैलिटी के खिलाफ बोल रहे हो कौन सी आपकी पर्सनैलिटी आमिर को बुलाओ मुझे बड़ा जरूरी काम है फूल गोभी दा ला किस किस्म दा लाया आई संडे आ जे आमिर आमिर तेज के नहीं जे तेरा बड़े मुंडे दा नाम है तेरे आमिर मुझसे इश्क करता है इश्क मुश्क करता तेरे नाल तुम है एक बदतमीज ज़लील घटिया चारा तेरा अंदर पे होया बोया ना खाई ਐਵੇਂ ਨਾ ਨਾ ਖਾ ਪੀ ਜਾਈ ਛੱਡਦੇ ਉੱਥੇ ਚਾਰਾ ਅੰਦਰ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਡੇਢ ਕਿਲੋ ਦਾਣਾ ਪਾਇਆ ਮੈਂ ਵਿੱਚ ਸਾਚੀ ਉੱਧਰ ਤੇ ਵੇਖੋ ਮਿੱਟੀ ਦੀ ਟਰਾਲੀ ਆਈ ਜੇ ਸਾਚੀ ਪਛਾਣਿਆ ਨਹੀਂ ਜੇ ਸਾਡੇ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਬੋਸ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਇਸ਼ਕ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਵੇਖੋ ਤੁਹਾਡੀ ਖਾਤਰ ਤਿਆਰ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੇ 6 ਬੱਚੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਤਾੜ ਕੇ ਥੀ लेकिन एक कले बंदे दा काम नहीं आदर जूली जी हाय एहो जिया औरतां पिंडां च सिर्फ इस गल तो मशहूर हुंदियां टक्कर बहुत अच्छी मारदी है भला कहिंज क्या हो गया भाई तुम्हें तुमने मुझे फोन क्यों नहीं किया मेरा कार्ड मुका नया साल मुबारक हो आमिर खैर मुबारक लेकिन तुसी किस चक्करा च कहंदा आमिर आई लव यू आमिर आई लव यू आई लव यू टू 3 4 5 आमिर तुम घबरा क्यों रहे हो क्या हो गया तुम्हें क्या टेंशन है क्या हो गया तुम्हें क्या हो गया है
क्या हो गया? ना करो, मैं एडवोकेट जे। तो क्या हो गया? कैसे अभी तक कम है बाहू? ऐसी बातें ना करो, क्या हो गया? क्या हो गया? बोलते नहीं, मुंह से बोलो, मुंह से बोलो। क्या बोलो ना, बोलो। मेरा एक काम कर दो। हुक्म करो, तुम हुक्म करो। अंदर 5 किलो गाजरां पईआं उत्ते बह के जूस कढ दिओ। जे तुसीं कुछ करना तो कोई काम करो ना चज दा। ये तुम क्या कह रहे हो? नहीं अमित, अमित तुम डर क्यों रहे हो? चलो चले, चलो चले ना। किथे? हम लोग शादी करने जाएंगे, हाँ, फिर हनिया मुनिया मनाएंगे, हाँ। फिर हमारे बच्चे होंगे। हमारे बच्चे कैसे होंगे? काले चिट्टे। काले चिट्टे होने होर मेरे चो नईम बुखारी दे होने। मुझे तो वो कह रहा था कि तुम मेरे से इश्क करते हो। डर क्यों रहे हो? क्या हो गया? तू मगरमच्छ खा के आई है। मैं हुने मचा के आया। आपका ब्याह हुआ? नहीं, शादी नहीं अभी हुई। कभी हुई हो रही, याद ना रही हो रही। गलत हो ना? अभी शादी नहीं हुई, होनी है। झूठ बोलन दे, तेरे मुंह तो लगन दे के पहले भी 5-6 खसम डिलीट कर बैठे हो। क्या बतू, क्या बतू, सबको मैं क्यों नजर आती हूं? जाके नजर, बहुत बुरी हो रही है। छोटी मोटर वी लुआई है। क्या हुआ जानू? जानू जाने मन, बल्कि टाई तीन मन। आपके हुसन पे एक शेर लिखा है। क्या? बारी बरसी खटन गया ते खट के ले आंदी था। गलजे जदों तुसी मरना ना, तुहानू सड़क दे विच दफनाना। क्यों? कबर दी कबर, जंप दा जंप। बहुत बदतमीज है। पता नहीं आमिर कहां चला गया। जल्दी से मेरी उसके साथ शादी हो, फिर हम लोग इस घर में रहेंगे नहीं। हम दूर कहीं जाएंगे। एक्सक्यूज मी, मैं अंदर आ सकती हूँ? जी आइए, आपका अपना ही घर है। आज नीलम अपना ही घर है। अच्छा, अपना अपना ही है। आप आमिर की? और आप? मैं नईम की। माशाल्लाह। और ये? मैं भी आमिर की। जी जी। और मैं लेकिन भी आप? जी मैं भी आमिर की क्या? होने वाली बीवी हूँ बाजी। कैसी बातें कर रही हैं आप आंटी? आंटी आप ऐसी बात क्यों कर रही हैं? आंटी है? नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं, गलत फहमी। आपने क्या कहा कि आप आमिर से शादी कर रही हैं? जी जी। आमिर से शादी? अच्छा देखो देखो, लड़ना नहीं, इससे जो भूल लगाया इसको उतारना नहीं। प्लीज लड़ना नहीं। तुमने इसका मेकअप भी खराब करना। जी मेरी बात सुनिए, ये कौन है? छोड़ूंगी नहीं, इसे शर्म नहीं आती। जी आमिर की बीवी, आमिर की बीवी मैं हूँ। अच्छा बदतमीजी ना करें। अच्छा देखिए, मैं नमाज कर रही हूँ और ये मेरे साथ। ये देखो तो, ये देखो, बुरी बात है ना।
ਦੇ ਇੱਧਰ ਆ ਜਾ ਤੂੰ ਇੱਧਰ ਆ ਜਾ ਤੇਰਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੂੰ ਐਵੇਂ ਤਾਰਕ ਨਾਲ ਫਾਈਟ ਕਰੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਇੱਧਰ ਰਹਿਣ ਦੇ ਮੈਂ ਤੇ ਛੋੜੂਗੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਲੜਨਾ ਬਹੁਤ ਬੁਰੀ ਬਾਤ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਆ ਅੱਛਾ ਕਿ ਇਸਕੋ ਥੱਪੜ ਮਤ ਮਾਰ ਮੈਂ ਤੋ ਆ ਇਸਕੋ ਛੋੜੂਗੀ ਨਹੀਂ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੇ ਲਿਆਸ ਤੇ ਜਾਣ ਦੀ ਅੱਲਾ ਰੀ ਬੇਟਾ ਸਹੀ ਬੇਟਾ ਤਾਂ ਕੀ ਭਾਈ ਡੈਲੂ ਮਾਸੀ ਇੱਧਰ ਇੱਧਰ ਆਓ ਤੂੰ ਵੀ ਸ਼ਾਬਾ ਸ਼ਾਬਾ ਫਾਰਸੂ ਉਲਾਸ ਫਾਲਾ ਤੇ ਤੋਵਾ ਯਾਲਾ ਤੋਵਾ ਯਾਲਾ ਛੱਡਣਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ ਨਹੀਂ ਡੈਲੂ ਮਾਸੀ ਕਹਿ ਲਿਆ ਕਰਦਾ ਕੀ ਲੱਤਾਂ ਵਾਲਾ ਕੂਲਰ ਕੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮੱਤ ਵੱਜੀ ਹੈ ਬੀਬੀ ਜੀ ਲੱਤਾਂ ਉਹ ਕਸਮੇ ਮੇਲੇ ਵੀ ਕੂਲਰ ਹੀ ਲੱਗੇ ਲਿਆ अपनी चीज का ना सुन न्यूयॉर्क तो बैठी कोस्तान बड़ा प्यारे ओ
और सुनाएं ठीक है। मैं ठीक हूँ बाजी, पता मैं रोज कहती थी बाजी से मिलाओ, रोज ही कोई बहाना कर देते हैं। हाय सेवन अप कितने? सेवन अप? हाँ टे। क्या हुआ आपको? उसी इस तरह बाल जल्दी हो? उसी बाल जल्दी हो? नहीं, मैं लगा नहीं लाऊँ ना। बाजी। इतने मैं हमें दो कर देना जी। बाजी। तू तो उठ, तू कितने चाटियाँ मार रही है? कितनी अच्छी लग रही है बाजी, कहाँ से मेकअप करवाया आपने? टांगिया आले अड्डे कोचवान कर दे छांडे प्यों प्यों मारते। बाजी आपको कपड़े कौन से पसंद है? जेड़े टंगे हों। टंगे? अब बाजार से नहीं टंगे होंगे, गाना नहीं गाई दार टंगे रहने के लिए। अच्छा। तानू समझ में आ रही है क्या? नहीं नहीं। मैं वो यहो जी बाजी नहीं है जी मैं। अच्छा। ना इन्हें ना मेरी जवानी का बेड़ा गर्क किता दूंगा। क्यों? ना मीनू करो निकल देता, ना किसी नु कार आऊं देता। मेरे सेब जिन्ने चुके ना मैं लकड़ा तोड़ दिया, मैं मुश्किल लै के पाए होने, मैं अपने किलो लिया। फ्रूट मैं बड़े शौक से पासी, केले से जरा डरती आटे। आपको रंग कौन सा अच्छा लगता है? रंग मुझे पसंद है रंग उड़िया। उड़िया? ये कौन सा है? तो अड़ना गैर बंदा कमरे में बैठा है, उसको तो डीएमई आज वेक के रंग उड़ना ही है। हाँ। और उसे दिहाड़ी लगनी है। बाजी जी? आपका नाम क्या है? अब्दुल रजिया। ओ? खोल तो नहीं गया? ओए आहोए डबिया आंडिया ने परे हो गए सोफा साड़। बाजी जी आपके बाल बहुत खूबसूरत है। थैंक यू। कौन सा शैम्पू यूज करती है? तिलकना। तिलकना? ये नया निकला सन सिल्क तिलकन। बाजी ये बताएं कि आपकी हॉबीज क्या है? मेरी तीन हॉबीज़ ने। हॉबीज क्या मतलब है? मशगले। मशगले आपके शौक क्या है? पढ़ी लिखी ज्यादा हूँ ना। अच्छा अच्छा। चौथी क्लास में बीए किया। मास्टर वाकब सिंह आगे जान ही नहीं दिता, उसे नुकरे ला के पढ़ा रहा। बाजी बाजी वाली है ना? हाँ जी। मैं न्यूयॉर्क से ना युगंडा गई। युगंडा? मुझे वेस्ट इंडीज नहीं अच्छा लगता, एडे हफी काले अन्ने वाह फिरते हैं उसे, मैं नहीं मुंह लाऊंगी क्योंकि वो मेनू ला लेंगे। अच्छा अच्छा, ये बताएं कि आपको खाने में क्या अच्छा लगता है? सब्जियां। कौन सी बताऊं? बताऊं खीरे, लेकिन कट के। हां उंज मेनू बड़ी नफरत होती है जेडे पए होते हैं एवं। बाजी साड़ी बेर ते नहीं खांदी? क्यों? छोटे होंदे ने। मैं इत्थे लोधड़े बन गया ना। हाटे मेनू चढ़ी भी आखर ते मैं बंदा नहीं वेखना किने किने वाला। आखिर बाजी ये आपके भाई है? भाई ये बेड़े गल करदे भाई, आ पता नहीं किथों होया भाई, इतना प्यारा भाई आपका। केड़े पासे चिट्टा स्याह काला? बाजी कितनी स्मेल आ रही है ना। हाय सिगरेट की बदबू आ रही है आपसे। मेरे मुंह चो? हां पी गया होना कोई। ओए तेको पता लगदा हर बंदा ते सूटा लाउन रिया, एक बंदा ते गन्ने नु अग लाके बैठ गया, ना गन्ना मुके ना मेरी जान छुटे, पींदा रिया। बाजी मेरा ख्याल है कि डाइनिंग टेबल पर बैठ के आपका एक्सीडेंट हुआ था। एक्सीडेंट हुआ था? ये किन्ने बजे कराया? होया सी सट्टा लगदी है रंदी है इथे पाकिस्तान को पता लगदा, चौदा कह के 8-8 हो जंदे पता लगदा। मैं चार बंदे इनवाइट किए खाने के, अगो 8 लै मेरा कसूर है। खाना थोड़ा हो गया। दसो अपना अब्दुल रजी अपना, सॉरी माफी अपना ही दसी जान नहीं बार बार। तुहाडा की ना बेटा? मेरा नाम लैला। ठहर के पूछांगे कि ना ठीक है। ये नाम है? तो नाम मैंने मेरे साथ बात, मैं आपका पति रन ना, मेरा नाम ना रहना। मैं लड़न च बहुत तेज हूं। मैं भी लड़ने में बहुत तेज हूं। फिर मैं कपड़े फाड़ देने अपने
ਉੱਥੇ ਕਚਹਿਰੀਆਂ ਚੱਲ ਜਾਣੀਆਂ ਵਕੀਲ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਪੀਟਰ ਜਾਣ बाजी अंदर चाय पीते हैं ना क्या कर रही हैं मैं आपको ना आपके बेडरूम नहीं मुझे याद आ गया वो तो आपका पर्स भी चोरी हुआ था ना पर्स इतने पाकिस्तान ले गया कोई तो उसमें क्या था ब्लेड सी बेचा है कलमा सेट करनी है ना उन्होंने ब्लेड सी वो जंदिया झाड़ दे एडी गहराई के नहीं पही था अब गुल्ले माने पप्पे के इतने सीधे हो जाओ बाजी जी क्या बात है क्या शोर मचाया आहा की लिख बैठा खिड़की के बोर्ड थले हम इश्क फरमाया करते थे अच्छा। वो पांडे मांजा करती थी अम्मा जिनो आया करते थे सगे मरमर से तराशा हुआ तेरा शौक बदन इतना दिलकश है कि इसमें डूब जाने को जी चाहता है लीला आपके पांव देखे बड़े हसीन हैं इन्हें जमीन पर मत उतारिएगा नहीं तो माइले हो जाएंगे इन्हें कच्ची लस्सी से धोया करें क्या हुआ चवले नहीं है जानू जबलिए हैं आपको क्या हो गया है अच्छा ब्याह का शेड्यूल क्या किया ब्याह नहीं हो सकता कोई फनी खराबी आई मीन के वजह क्या है ब्याह से पहले मेरी 5 शर्तें हैं मैं ब्याह करने के इंडिया का वीजा लुवाना है ओके टेल मी पहली शर्त ये है मैं जैसा मर्जी मेकअप करूं तुमने मना नहीं करना ओके नेक्स्ट जैसे मर्जी कपड़े पहनूं कुछ नहीं कहना ओके नेक्स्ट घर में जो मर्जी पकाऊं चुप करके खा जाना ओके नेक्स्ट अगर शादी के बाद मेरा कोई पुराना दोस्त या मेरा कोई कजन मुझे मिलने आया तो तुमने मना नहीं करना ए तू ब्याह करन लगी है जगह दा अरेंज करन लगी है पता है ना कि मैं गैरत खाने के बगैर ते दी खानी है पता है वैसे जानू बाय द वे आज बहुत हसीन लग रही है बड़े झूठे हो तुम वैसे नहीं क्यों झूठा क्यों और क्या वैसे तुम बताओ किधर आजकल पाउडर ते नहीं पेंट स्मार्ट ही होन रही है पता क्या पाउडर नहीं मतलब जानू के हुन मैं भी कार बैठ के इज्जत दी रोटी खा सकना गलत हो गया निकल गया यानी कि जॉब मैं करूंगा आप घर बैठे है ना एक दी बात है ये आवाज सुनी सुनी लग रही है सुनी सुनी लगती है ओए चौधरी का यानी कि आपके अब्बा जी की आवाज मेरे डैडी लोग जा मैं तो जा मैं किचन जा रही हूं किचन में ये मेरा एक गांव बंदूक फाड़ के पता नहीं की समझे ने अपने आप पागल आदमी ना मकुल ना मुकम्मल बेहद है ता ए जी बड़ा बाप साए आ हम साए बाप पे हो जाए आ अस्सलाम वालेकुम बाबा करो अपने मिशन निकले दो लड़कियां मैं सद्या मेरे भाई इतने रहते मैं दारस दावत पर चले गए सालन पुछ गए नहीं मैं खास दावत शामिल हो गए तीसरा गेयर ला के मेन काड़े ला दो देखो मैं तुसी बहुत पसंद है शादीशुदा तो नहीं ना तुसी नहीं मैं गुमशुदा तुसी समझो आज तो मंजूर शुदा मेनू छेड़न दी कोशिश ना करना मैं फस जाण वाली अच्छा माशाल्लाह मैं इतना टाइम जाया करो ठीक किडिया सोहनी मुंदरियां पाईया तुसी अजे मेनू हाथ ना लाओ अभी मैं अनटच 0 मीटर माशाल्लाह अभी मैंने मोटर पे देखना अच्छा अच्छा आओ अंदर चलिए चलो ए अंदर बेडरूम जी बैठने चलो बेडरूम तो कोई नहीं सफा विशियां गुजारा ही करना चलो मैं के गल ही करनी बच्चियां दे रिश्ते दी जी ठीक है जी आजो आज लेडीज फर्स्ट आओ फिर अगे आज सोटी दे मोड़े हो अगले पीरियड खेडन तो बैठे ने लो जी बाबा ते बाजी गई हुण वेखो तीन काले या पाव मार तेरा भी तो लगदा होर किते दिल नहीं लगदा तू भी मनुष्य ऐसे खलोता रही छाडा ते घर मैं ते खलोना वे नहीं
ਬੀਬੀ ਦੇ ਅਸਲ ਦੇ ਮਿਲਾਜ ਮੈਂ ਬੜਾ ਹੈਪੀ ਆ ਕਿਉਂ ਤੂੰ ਕਿਧਰ ਭੱਜ ਗਿਆ ਹੈ ਇਹ ਪਠਾਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣ ਕੇ ਤੂੰ ਘਬਰਾ ਕਿਉਂ ਗਿਆ ਇੱਕ ਬੜੀ ਲੰਮੀ ਦਾਸਤਾਨ ਹੈ ਬੀਬੀ ਜੀ टेंशन बीबी जी ताडे तक ते उन्हें आना ही नहीं क्योंकि मैं भी इत्थे खलोता होना की मतलब मेरा कहने का मतलब मैं इत्थे खलोता मंगा तर तक मैं हड़ी जाएगा अल्लाह वास्ते 5 मिनट वास्ते मेरी पैर बन छोड़ो अपनी बात करो मैंने शादी किया था तलाक दे दिया पहले शादी किया तलाक दे दिया हो गया जी उसका भाई कोई नहीं था देखिए फिर दूसरा शादी किया तलाक दे दिया क्यों वो 2 साल के बाद कहते हैं औलाद चाहिए औलाद तो माँ बाप को देते हैं ना था ना बाजी बाप तू नहीं ध्यान दे ना अल्लाह तो देखेगा ऐसी बात कहते हैं अब शादी करेगा तुम्हारी बहन के साथ आज जहेज में तुम मिलेगा रहने दे फिर मैनू ले जाओ अगली तो मैं जरूर नुकसान करना हम करेगा शादी तुम्हारे साथ औलाद होगा तो इधर क्यों नहीं होगा इधर हम अकेला है ना पूरा अपना कबीला ही सुवारण दे चेवला जी कैसी बात करते हैं यार सब तुसी गल ही गलत करते उधर मेरा मां बाप दुआ करेगा औलाद होगा अच्छे अच्छे ए पठान हुंदे ही ऊड़ मत ने वो कैसे है इने को नसवार मुक जे ले ले ना यारी लाल दे ओनु के जाने एक छुटकी तो निकालो हम तुम्हारे साथ शादी करेगा आज के बाद तुमने अपने सर पर दुपट्टा लेना है आज के बाद किसी के साथ बात नहीं करना ना मेरे के साथ बात नहीं करना अच्छा अब्बा जी आप लगे तू पठान मैं तो पठान अब तुम्हारे साथ शादी करेगा फिर शादी करेगा फिर पता नहीं जाएगा हाथ लगाया हाथ लगाएगा जो सीधी बैंक का कार्ड दिखाएगा तुम्हारे बैंक का शादी होगा ये तो पहनो चलो देखो तेनू आ गई बड़ी है माशाल्लाह उधर ते देखो मैं अपने कुत्ते के साथ ओए इधर आके आ जा किस किस्म का तेरा कुत्ते ने चिचड़ा लगा मुंह बदतमीज है हाय हाय मुंह ते देख लिया दफना दे उस
सब कुछ काला फिक्र ना कर। थले तेरी भी आई बेटा ये इंसान है चमगादड़ नहीं है। बकवास नहीं करनी जी। किधर आए हो तुसी? मैं वही अपने मुनीर सर जी नूं मिलन आई सां। वैसे मैनूं गाण दी वी शौक बड़ा है। मेरे मां प्यो ने कहा तैनूं शौक है, जा कुड़ी अपना शौक पूरा कर लै। तुसी सिंगर बनना चाहते हो? हां। माई थले बह के पी रहे तो बाद बह गई। ₹2,000 ₹2,000 बुलबुल पुठी बची सी जिवें तू तैयार हो तू तो ड्रामे तो अलावा भी 300-400 का कारीगर ते तू कद नहीं काम छड़िया तेरे नाल हजार होने लग पे बाजी ने सही रक्षे जुतिया मारी है। सही है। जाके कहती मेनू शेख जायद ले जा। और रक्षे वाला कहना शेख जायद उथे आप नहीं पैंदा हरी मिर्च पिछे फिर लाया बंदे पे तो मुसलमान दा होया। मैं गाना सिखदा सी। मुझे टच मत करे, मैं छिड़ जाती हूँ। बड़ी
चले आए जाओ दरवाजा बंद है पर नाले थानी निकल जा लारी अड्डे ताडा फोन आया सी की किन्ने ड्राइवर आमिर देख लो हमारी हर मुश्किल आसान हो गई डार्लिंग कहाँ लगे थे आप और रक्षे वाले ना लड़ाई हो रक्षे वाले अब मेरे समान नु कौन छेड़ता बाल मैनू वो बंदा दस दियो मैं लता मारनी है सीने च सीने में यार प्लीज अस्सलाम वालेकुम कस के पेंट पाई खंभे ते चढ़ के डियां लाउनी है बाजी जी बाजन क्या बाजी अंदर जाए जरा प्लीज अंदर जाए तेरे मुंह जो उर्दू साई दी प्लीज बाजी जरा अंदर जाए तू भी अंदर आ हां भाई मज नु बहा के ते दूध छोणा ओ अब हमने ना शादी कर लेनी है हाँ शादी तो करांगे और शादी के बाद ना हनीमून मनाने हम अमेरिका जाएंगे हाँ जी अमेरिका जाएंगे ब्याह करके अमेरिका नहीं जाएगा क्यों उत्थे ठंड बड़ी हुंदी बर्फबारी हुंदी शादी से इसका क्या तालुक बर्फबारी तीन तीन महीने हुंदी है पैपां च पानी जमया रहिंदा सूरज निकले पैपा नू सेक पहुंचे फिर कि बंदा नहाना धोंदा इस गलों साडा सोहना पाकिस्तान बिल्कुल टूटी बंद करके उत्ते इट भी रखो फिर भी कतरा ये आप कैसी बातें कर रहे हैं मैं जो बातें आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ अच्छा मुझे अभी तक आपने अपने बिजनेस के बारे में नहीं बताया बिजनेस अपना वसी क्या जाती दो जहाज ने अपने जहाज जहाज नहीं देखा नहीं है? नहीं जंगी जहाज नहीं सुबह आला नहीं जंगी जहाज का नहीं पता नहीं ये जंगी जहाज होता है जी छावनिया तबाह करता ये छावनी क्या होती है हाँ जी छावनी क्या होती है ये जो तबाह होगी फिर तो आनु पता लगना असल च असी एटमी ताकत है सानू सारा पता होना चाहिए हाँ हाँ की समझो जी जी ये छावनी हुंदी है जी दुश्मन दा टिकाना वो क्या होता है तू ते चाहनी इत्थे जंग लग जाए वो क्या होता है असल च एटमी ताकत है सानू सारा पता होना चाहिए अच्छा दस्ती बंब वेख्या कदी नहीं दस्ती बंब हुंदा जी जदों कोई हथियार ना लभे उदों चलाईदा और एदा पता कोई नहीं हुंदा बड़ा खतरनाक हथियार है वो क्यों एदा पता कोई नहीं ना हुंदा दिल करे हाथ च चल जावे और मैं कल्ला नहीं है सारे फौजी बैठे मैनू सारा पता मैं एडवोकेट हां हां जी तानू की पता ये सारे फौजी कीते ही मुख्तारा ने फिर मुख्तारा नाल नाल खलोवो हां जी अबे लगदा जिवें पाकिस्तान ते बांग्लादेश दे मुज़ाकरात हो गए और चमलस्तान दे आखरी शहजादे अजा जाके कोई गटर गुटर सुंग किस किस्म दा पोपट नाल लेके फिरदे किसी ने मनना ही नहीं तेरी बीवी है सारे तेनु कहना ओए जुए चो जती हो नौकर नौकर ही रहो एहो जी औरतां पुरानियां फिल्मां दे विच मदर शाह साहब अपने डेरे ते बैठे होंदे पंजाबी फिल्म एहो जी औरतां एवें जाके वे बगैरता जे मेरी इज्जत हाथ वधाई ते चल विच ओ मदर शाह भी परेशान होंदे कि फिल्म च ते एहो जिहा सी नहीं कोई नहीं सी ये बकवास करन ने बदतमीजी नहीं करनी याद करो वो पूरनमासी की रात जब हर तरफ अंधेरा था तुम्हारे हाथ में जो 150 था वो मेरा था क्या कालू प्रकाश प्रकाश याद करो होली की वो रात जिस दिन तुम मंदिर के पछवाड़े कह रहे थे होली मैं एडवोकेट एडवोकेट तो तू ऐसे कहने जब आप हो थे ना राजू तुम ये मत बोलो कि तुम्हारी रगों में पता नहीं किस किस का खून दौड़ रहा है क्या मैनू की पता मैं तो अदालत गया सर
ਤੂੰ ਅਦਾਲਤ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਕਿਤੇ ਘੁੰਮਣ ਡਿਆ ਸੈਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਦਾ ਪਿਓ ਨਹੀਂ ਵੱਡਾ ਚੌਧਰੀ ਉਹ ਬਾਜੀ ਦੇ ਮਗਰ ਲੱਗਾ ਹੋਏ ਔਰ ਵੇਖੋ ਉਹ ਬਾਜੀ ਦੇ ਅੱਗੇ ਝੁੱਕੀ ਝਮਾਚਰ ਬੜੇ ਨੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਜੀ ਨੂੰ ਬਚਾਈਏ ਇਹਨੂੰ ਬਾਜੀ ਦੀ ਪਈ ਹੈ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਬਚਾਵਾਂ ਕੀ ਹੋਆ ਚੌਧਰੀ ਵਾਕਈ ਤੂੰ ਮੈਂ ਘਟਿਆ ਇਨਸਾਨ ਹਾਂ ਆ ਮੈਂ ਘਟਿਆ ਤੂੰ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰਨੀ ਹੋ ਟੀਪੂ ਸੁਲਤਾਨ रगड़ के शेव होगी नहीं कुछ नहीं गल कर रही बाजी ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਵਹੀਦ ਵਰਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਟਵਿਨਸ ਤੇ ਨਹੀਂ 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 ਉਹ ਭਾਈ ਹੈ ਮੇਰਾ ਹਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਭਰਾ ਹੋ ਤੇ ਪੈਰ ਸਾਨੂੰ ਲਾਈ ਜਾ ਹੱਥ ਅਸੀਂ ਲਾ ਲਿਆ ਸਾਨੂੰ ਅਗਲਿਆਂ ਬੈਨ ਕਰ ਦੇਣਾ ਤੋ ਤਾਂ ਦੇ ਬਥੇਰੇ ਕੰਮ ਆਉਂਦੇ ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਕੰਮ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਅਸੀਂ ਖਰਬੂਜ਼ੇ ਵੀ ਲਾਉਣੇ ਤੇ ਅਗਲੇ ਲੱਗਣਾ ਫਿੱਕੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਨੱਚ ਕੇ ਪੈਸੇ ਕਮਾ ਲੈਣੇ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਨੱਚਾਂਗੇ ਮੌਤ ਦੇ ਖੂਹ ਤੇ ਉੱਥੇ ਫਰਮਾਇਸ਼ਾਂ ਹੀ ਪੇਂਡੂ ਅਜੀਬ ਕਰਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਰੁਪਈਆ ਖਿੱਚ ਮੈਂ ਰੁਪਈਆ ਖਿੱਚਣ ਗਿਆ ਖੈਰ ਜਾ ਤੇਰੇ ਕਬੂਤਰ ਉੱਡਣ ਡਏ ਨੇ ਇਹਨੇ ਰੁਪਈਆ ਰੱਖਿਆ ਮੂੰਹ 'ਚ ਅੱਛਾ ਚੱਲ ਕੱਲ੍ਹ ਤੇ ਗੱਲ ਪਾ ਦੇ ਜੀ ਯਾਰ ਹੁਣ ਧੁੰਦ ਵੇਖ ਕਿੰਨੀ ਪੈਣ ਡਈ ਜਾਣ ਦੇ ਜੀ ਸਰ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਚੱਲ ਬਸ ਕਰ ਦੇ ਤੂੰ ਤਾਂ ਲੰਮਾ ਹੀ ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਕਰ ਲਿਆ ਜੀ ਸਰ ਬਾਜੀ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹਾ ਭਰਾ ਨਾ ਬੜਾ ਤੇਜ਼ ਮੈਂ ਕੰਦੀਆਂ ਆਓ ਸ਼ਾਦੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਓਏ ਬਾਜੀ ਜੀ ਕਿੱਡੇ ਸੈਕਸੀ ਲੱਗਦੇ ਹੋ ਤੇਰੀਆਂ ਦੌੜਾਂ ਲੱਗ ਜਾਣੀਆਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਬਾਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਭਰਾ ਬੜਾ ਤੇਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਜੀ ਤੂੰ ਵਿਆਹ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਬਾਜੀ ਨੂੰ ਆਓ ਮੈਂ ਆ ਵੀ ਆ ਨਾ ਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਅੰਦਰ ਚਲੋ ਅੰਦਰ ਬੈ ਕੇ ਸਟਾਰਟ ਤੂੰ ਪਠਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ सलाह करिए फिर 20 मिनट बाद सलाह करने फिर अपना कुछ खा पी के फिर सलाह का मूड बनाना क्योंकि सलाह होनी चाहिए अच्छे तरीके से बच्चियों का मसला है बालसा का मसला है आगे लगो चलो चलो बड़े फास्ट हो गए तुसी आहो मैं 106 बना रही ता आजो बुजुर्गो आजो बस साडी लिपि मेरे हाथ आ जाओ आजो अभी मजा आया मैं हुन हर काम हो गया हुन तुसी रेडी होवो शादी करिए बैठो मैंने के गाना रहंदा है ਹਾਂਜੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਅੱਛਾ ਬਸ ਬੱਚੀਆਂ ਦੀ ਹੋ ਗਈ ਸ਼ਾਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਵੇ ਲੱਖ ਲੱਖ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਤਾਰਾ ਮਾਰਗੋ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰੀਏ ਚਲੋ ਆ ਜਾਓ ਤਿਆਰੀ ਹੈ ਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਹਨੀਮੂਨ ਪਤਾ ਕਿੱਥੇ ਮਨਾਉਣਾ ਕਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਦਾੜੀ ਬਣਾਉਣਾ ਆ ਉਹ ਫਰੋਟੀਏ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਘਰ ਕੋਈ ਹੈ ਕੌਣ ਜੀ ਕਿਹਦਾ ਮੈਂ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਤਮੀਜ਼ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਜੀ ਤੂੰ ਜੱਦੇ ਕੈਂਕਰਾਂ ਫੜਾਉਣੀ ਹੱਥ ਨਾ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਆ ਕਿਉਂ ਤੂੰ ਨਵਾਂ ਰੰਗ ਕਰਾਇਆ ਹੱਥ ਕਿਉਂ ਨਾ ਲਾਵਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿਥੇ ਵੇ ਨਹੀਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਕੌਣ ਹੈ ਤੂੰ ਵੇ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਜੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੀ ਭੈਣ ਆ ਤੇ ਪਿੰਡੋਂ ਆਈਆਂ ਨਹੀਂ ਦੀ ਬਾਜੀ ਹਾਂ ਚੱਲ ਗੁੱਡੂ ਤੇਰਾ ਤੇ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਹੋਇਆ ਇਧਰ ਆ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਕਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਇਸ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਏ ਮੈਂ ਮਰ ਗਈ ਵੇ ਤੂੰ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕੰਜਰ ਲੱਗਣਾ ਮੈਂ ਲੱਗਣਾ ਤੇ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ ਇਧਰ ਆ ਇਧਰ ਆ ਜੀ ਇਧਰ ਇਧਰ ਹਾਂ ਜੀ ਇਧਰ ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ ਹੋਰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕੀ ਹੁਕਮ ਹੈ ਪਾਣੇ ਪਏ ਨੇ ਤੋਂ ਅੰਦਰ ਚੱਲ ਚੱਲ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਆਉਂ ਮਾਹੂ ਨਹੀਂ ਦੀ ਬਾਜੀ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਆ ਨਾਸ਼ੇ ਬਾਜੀ ਵਾ ਇਹ ਚਲੋ ਲੜਕਾ ਨਿਕਾਲੋ ਬਾਜ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਕਿਧਰੋਂ ਮੈਨੂੰ ਮਿਸ਼ਨ ਦੱਸੋ ਆਪਣਾ ਬਸ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨੇ ਆਏ ਬਾਈ ਬੈਠੋ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਕੋ ਟਾਈਮ ਥੋੜਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਕੁੜੀ ਬੁਲਾਓ ਮੈਨਾਂ ਦਾ ਪੈਂਚਰ ਲਾਣਾ ਯਾ ਕਰਤਿਆ ਭਾਈ ਰੈਡੀ ਹੋ ਜੀ ਨਕਾ ਆਤਿਆ ਲਓ ਜੀ ਮੈਂ ਕੁੜੀ ਲੈ ਕੇ ਜਲਦੀ ਕਰ ਦੇਖੋ ਸਮਝਦਾਰੀ ਕੇ ਸਾਥ ਕਰਨਾ ਭਾਈ ਮਸਾ ਮਸੇ ਆਏਗੇ ਚਲੋ ਚਲੋ ਲੈ ਕਰ ਆਓ ਇੱਥੇ ਢੇਰ ਲਾ ਦਿਓ
पहले इतना नमा लड़की जाइए 300 किलो वाला पई कहां से ले आया? की मतलब ये छोटा लड़की ले आया? ओ मैं नेफा देखता हूं तो अब मैं कहता तेरी रात की करती। अच्छा ढोल आया मेरे दी कुड़ी आ गई आगे भाई इजाजत इजाजत किधर किधर इधर बैठ काम दी इजाजत कहया तानु मैं क्या करना ढोल आला सानू 15 मिनट लग जाने इथे चलो जी चलो भाई पहले देखो मौला जट फिल्म हैगी पंजा दे दो आंकड़े लिख दे चलो पंजे ढिले ढिले लिख दे नका हो रहा चलो जी मैं कह जी की ना है कुड़ी का मैं लगता है किसी बिल्ली के उत्ते बह गई उठ ली बिल्ली तो नहीं उम्मीद दी संडे जे है खमोश चाचा चलो जी की ना है कुड़ी का छड़ दियो निकल गई बाहर निकल गया हाँ जी की ना है कुड़ी का जूली पहला उन्हें लूली लिख दिता जी किनू ले आयो खान साहब तो क्या हो गया भाई लिखो नहीं लिखो जे यू वड़ी ये छोटी ये पाला जूली ऐसी बनता है ऐसे बनता है ये लिखो जूला तू तो हर चीज से मतलब ना पागी पुआएगा चलो जूली कुड़ी नहीं बनती है की ना खान साहब ताड़ा और मेरा कहने का मतलब है कि मुंडे का नाम नहीं चला होना और ये खाने हाँ जी लिखो की ना है कुड़ी दा कुड़ी दे प्यो दा आहो अपने ले लो चलो खाना खाली कर लो सर खाना खाली करो खाना खाली हां जी की नाम मुंडे दा बड़ा अपने बड़े मुंडे दा नाम वाला हाथ है अपना लाई मेरा नाम लिखो बादशाह खान बादशाह खान हां प्यो दा की नाम नजायज खान ओए इतने ही नाम हुंदे ने ताडे कहता नजायज चलो कोई गल नहीं मैं ते पठान इज्जत करो औरत की अजमत को क्या समझेगी ये जालिम दुनिया मैं सच कहता हूँ सच कहूंगा क्या ए कुड़ी गलत है ओ भाई घर जाके लाने ने पठान है ना उन्होंने पता लग गया चल चल ओ यार लड़की गलत है यार तेनू की लगे तू पठान मैं अब तेनू की तेरा ते लागे ऊंचा नहीं मैं वाले दिन भी फुफी का फराक पा के आ गया हमारा कल्चर होता है भाई मेरा कल्चर होता है वो यार कुड़ी ना मुंह दिखाओ देखो भाई लड़की अगली दा ब्याह होया ना करो अगले दा हक है चेक ते कर लई ये कुड़ी है किसे 150 ना अंट गया जा देख लो फिर नाक च रूं ही देना वाह परा पहचान ले पहचान ले नका हो रहा था यार मैं कह जी कुड़ी जंदी किथे जिथे रात पाई है ओ यार तेनू की लगे तू तो पठान बैठो मैं पठान जिथे रात पैसे लिखो जी मैं कह जी कुड़ी नहाए शरीफ हाँ जी मोबाइल नंबर लिखा रहे हो लिख की 0333 घर आई छेती हां साहब घर आई छेती चलो ठीक है मैं तो पठान पठान ओ पठानो हाँ। जिन्नी मर्जी तरक्की कर लो अच्छा तुसी तरक्की करके चांद ते भी चले गए ना हाँ। उठे जाके भी कोई गल कहनी पॉलिश बंदा पूछियो ते मरीज तो तेरे प्यो ने गाक छड़ने ने मैं कोयटा एक बारी गया उठे दिमागा दे बाजार अच्छा उठे जाके मैं पूछे मैं कहती राज दा दिमाग किन्ने दा कहंदा 50 रुपए दा बस मैं कह पंजाबी दा दिमाग कहंदा 70 रुपए दा मैं कह जी पठान दा दिमाग कहंदा 10,000 रुपए दा मैं कह जी पठान दा दिमाग एडा महंगा कहंदा 100 लवो एक ठीक निकलदा घुंगरू घुंगरू शरीफ कुड़ी केस लिखो
पिछले टू पढ़ने मैं साइकिल पेंचर लाना यार हक मैं कहना जी हक मैर लिख लो जी हक तो लिख लो मैर जुमे तो जुमे आएगा लिखो जी लिखो पेट्रोल का की रेट है खान साहब 45 रुपया 25 रुपये लिखो कुड़ी CNG है तेनों की लगे यार मैं ते पठान हाँ जी कबूल है जी और इसको मेरा चेहर किसने बताया यार खां किसे नहीं दसा तू आप दस दिता सारे अच्छा छोड़ दे इस गल नूं सही पा मैं कह जी ए किवें लिखीदा हां जी ए किवें लिखीदा ऐ वेखो ओ यार मैं दसया लिख के अच्छा पट पट कबूल है ओ ना करण लई कबूल है जी हां वाह जी और ताडे ब्याह दी जेड़ी मूवी है ना मून सीरियल है को बनवावा जी उठो जी ओके जी ओके जी खान साहब हां जी भाई उठो चंद दी 88 तारीख नु आ जाना अच्छा कब्जा बाद में कल अच्छा मेरा क्या चल भैन मेरी ये सुपुर्दे पठान खान साहब क्या बात है ये मेरी भैन जे अच्छा ते मैं इनू बड़े फुल्ला वांगू पाले है अच्छा पानी पूनी लाउंदे रहना मेरा कहने का मतलब है कि मेरी भैन बड़ी है नसीबा वाली दुख तकलीफ ना दे ये गलत बात है भाई यार अल्लाह पाक के मेहनत करेगा मजदूरी करेगा सुख देगा उसको आपको कही तो होता अच्छा बाकी तेरा जिम्मे दिल करे पठान चलो बताओ एक मिनट तेरा ले देता टाइम हो गया चलो निकलो बच्चे बलो वेले ही बैठे रहते हो आपस ही गल्ला कर लिया करो समझाया कर वड्डा है तू किताब राणा मोबाइल फरमाते ने जिंदगी अपने ही पैरों पे चला करती है दोस्त जिंदगी अपने ही पैरों पे चला करती है दोस्त गैरों के सहारे तो जनाजे उठा करते हैं अरे ओए कोई शेर से जा पई हुए हामिद गोंदल साहब अपनी किताब गोंदल दार में इसमें फरमाते हैं किसकी मशहूरियां कर रहे हो मुफ्त में सफर आए बेवफा दोस्त से तो सीक्रेट ही अच्छा जो दिल तो जलाता है पर लबों तक तो आता है तू इन्हें बिचों बात आती है लाहौर ब्रोस दिल चले बैठे हुए जाओ जाओ चली जाओ जा रही हूँ मैं जा रही हूँ बेवफा औरत जात है ही बेवफा तो क्या मर्द क्या है बावफा बावफा कहाँ से बावफा मर्द सिर्फ ठरकी है बिल तेरा प्यो पार था गैस का बिल बिजली का बिल है बच्चे स्कूल आ रहे हैं कैसे बाबू भाई बताओ जरा मुझे जो किता मर्द ने किता बस कुछ नहीं किया मर्द औरत ने की किता सवाए बंदे मरवाने हैं हंस के ड्राइवर नु वैसे ड्राइवर टाली ने जफी पई होती है जो किता मर्द ने किता बस अच्छा मर्द ने औरत की खातिर जन्नत छड़ी है कहीं हुकूमत छड़िया तख्त छड़िया तख्त हजारा छड़िया मेरे प्यो ने बर्फ वाला फटा छड़िया और तुसी कदी 250-300 नहीं छड़िया बंदा जहाज का कार्ड ही घुआ लवे मैं तुम्हें ऐसी लगती हूँ ओ यू इंस्टा वन
आई एम टैंगो। ओह माय गॉड, मैसी फिल्टर। आई एम केटू का पाकिस्तान। अच्छा तुम नाराज हो गए हो? कुल नाराज है। पक्का नाराज हो? मानोगे नहीं? कभी भी नहीं। मान जाना मेरा प्राण नहीं। प्राण? पावे तू आसे ली किया लेकिन छुड़िया चली है आए। समझ नहीं जाने। टेंशन कहाँ गया? टेंशन है। टाइम बहुत हो गया। मान जाओ ना प्लीज। मान जाओ नहीं उन मेरी भी शर्त है। क्या? विवाह के बाद मैं केबल पे पावे AXN देखा पावे MM2 देखा तू किलकिल नहीं पानी। तैनू नहीं ना पता करो घर यही हाल होया पाया। और अपना हांडी रोटी खा लेनी है। हाँ। पाटे मार लेनी है। और क्या? मंजी उन लेनी है। नहीं तेरा मेरा विवाह नहीं हो सकता। मंजी बहुत अहम चीज है। मंजी ना होती तो असि भी ना होंगे। मंजी पे सारा माशरा कायम है। दिल क्यों छोड़ा हुआ है? आए हसन नहीं है सियाने कहते जेड़ी कुड़ी हसती है पौने घंटे बाद हसी है। नहीं मैं वैसी नहीं हूं ना। अस जानू आज बहुत लवली लग रही हूं। कसम से नहीं ऐसे मेरा सियासी बयान है।